نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتلقى ادم من ربه كلمات فتاب عليه انه هو التواب الرحيم انسان غلطی کا پتلا ہے, اور خاص طور پہ آج کل کا مسلمان اللہ محفوظ فرمائے تو فرمائے, اکثریت گناہوں کے اندر ڈوبی ہوئی ہے. گناہ کا ہو جانا بڑی بات نہیں ہے, بدنصیب ہے وہ انسان جو گناہوں کو اپنی عادت بنا لیتا ہے, خوش نصیب ہے وہ جس سے گناہ ہو جائے اور وہ گناہ ہونے کے بعد پھر اللہ کی طرف رجوع کرے, اللہ سے معافیوں کا سوال کرے اور اللہ کو راضی کرے, یہ خوش نصیب انسان ہے. آئیے کچھ ایسے خوش نصیبوں کا ذکر کرتے ہیں جن سے غلطی ہوئی تو پھر انہوں نے اپنے اللہ کو راضی کیا, اپنی اس خطا پر اپنی آنکھوں سے آنسو بہائے, اپنے اللہ کو منایا, اپنے اللہ سے معافی مانگی, یہاں تک کہ اللہ نے ان کے گناہوں کو معاف کر دیا. مالک فرماتا ہے اور اللہ کے قرآن حکیم کی اس آیت پہ غور کیجئے, اور اللہ سے دعا ہے سب سے پہلے کہنے والے کو غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مالک کا فرمان ہے, الم یعلموا ان اللہ هو یقبل التوبۃ عن عبادہ. الم یعلموا, کیا یہ انسان نہیں جانتے, یہ لوگ نہیں جانتے, ان اللہ, بے شک اللہ تعالی, هو یقبل التوبۃ عن عبادہ, اللہ وہ ذات ہے جو اپنے بندوں کی توبہ کو قبول کرتا ہے. ویاخذ الصدقات وان اللہ هو التواب الرحیم, وہ صدقات خیرات لیتا ہے اور بے شک اللہ ہی بہت توبہ قبول کرنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے. اللہ اتنا غفور رحیم ہے, اتنا رحم فرمانے والا ہے کہ جو اس کی طرف جھکتا ہے, جو معافیوں کا سوال کرتا ہے, اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. قرآن حکیم کی آیت پہ غور کیجئے, وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ, جس سے گناہ ہو جائے, جو اپنی جان پہ ظلم کر بیٹھے, یعنی یاد رکھیے گناہ کرنا اپنی جان پہ ظلم کرنا ہے. گناہ کرنے سے کسی کا کچھ نہیں بگڑتا, نہ تو اللہ کی حکومت میں کوئی کمی آتی ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے, مالک فرماتا ہے, اگر تم سارے کے سارے انسان بہترین متقی انسان کی شکل اختیار کر لو, اللہ کی حکومت میں ایک رائی کے دانے کے برابر اضافہ نہیں ہوگا. اور اگر سارے کے سارے انسان بدترین انسان کی شکل اختیار کر لو, اللہ کی حکومت میں ایک ذرے کے برابر کمی نہیں ہوگی. نیکی کریں گے تو اپنے لیے, اپنی آخرت سنوارنے کے لیے, اور اگر گناہوں کی زندگی گزاریں گے تو اپنا ہی بیڑا غرق ہوگا, کسی کا کوئی نقصان نہیں. اسی لیے مالک فرماتا ہے, جس سے گناہ ہو جائے, جو اپنی جان پہ ظلم کر بیٹھے, ثم یستغفر اللہ, پھر یہ گناہ اس کے دل میں کھٹکے, اس کو شرمسار کرے, وہ اللہ کی طرف استغفار کرے, اللہ کو راضی کرے, اللہ کی طرف رجوع کرے, یجد اللہ غفور الرحیم, جو گناہ کرنے کے بعد توبہ کر لیتا ہے تو وہ اللہ کو معاف کرنے والا, رحم کرنے والا پائے گا.
अल्लाह गुनहगार की तौबा को कबूल करता है, फिर रहम फरमाता है, उसको माफ कर देता है, अपने दिल के अंदर इस सोच को परवान दीजिए, इस ख्याल को जगह दीजिए कि अगर जिंदगी में कभी भी खता हो जाए, कभी भी गलती हो जाए, शरीयत की नाफरमानी हो जाए, तो शैतान के बहकावे में आकर उसी जिंदगी को नहीं अपनाना, बल्कि हमारा रब, हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा इलाह, वो अजीम जात, वो गफूर और रहीम जात के माफी मांगने पर वो हर खता को माफ कर देता है। सैयदना आदम अलैहि सलातु वस्सलाम, इनका जिक्र अल्लाह की किताब से सुनिए। وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين। और हमने आदम से कहा, आदम तुम और तुम्हारी जोजा दोनों इस जन्नत के अंदर रहो और जो जी चाहे खाओ, जन्नत की नेमतों को इस्तेमाल करो, कोई रोक टोक नहीं, कोई पूछने वाला नहीं। वला तकरबा हाजिह शजरा, सिर्फ एक पाबंदी है, इस दरख्त के करीब नहीं जाना, और अगर तुम इसके करीब गए तो तुम दोनों जालिमों में से हो जाओगे। अब शैतान इंसान का असली दुश्मन, सैयदना आदम का दुश्मन, औलाद आदम का दुश्मन, उसने तो शुरू से कसम खाई थी इस आदम की वजह से, इसको सजदा ना करने की वजह से, इस नाफरमानी की वजह से मुझे जन्नत से धतकारा गया, मैं इनके दाएं बैठूंगा, बाएं बैठूंगा, आगे बैठूंगा, पीछे बैठूंगा, हर तरह इन्हें गुमराह करने की कोशिश करूंगा। वो हमारे बाबा का भी दुश्मन और हमारा भी दुश्मन। खुशनसीब है जो शैतान को अपना दुश्मन बना ले, बदनसीब है जो शैतान और औलाद शैतान से दोस्ती कर ले। कुरान हकीम की आयत को सुनिए, فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ। फिर शैतान ने इन दोनों को वहां से फुसला दिया, जिस ऐश में वो रहते थे, जिस जन्नत में वो रहते थे, वहां से फुसला दिया, निकलवा दिया। तब हमने हुक्म दिया कि जन्नत से चले जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो और तुम्हारे लिए जमीन में ठिकाना है, तुम्हें खास वक्त तक इसमें फायदा उठाना है। आदम अलैहिस्सलाम इस धरती पे आए, फिर जो खता उनसे हुई उस पर अल्लाह की तरफ रजू किया, अल्लाह से माफी मांगी। मालिक उस अंदाज को भी बयान करता है, फतलक्का आदम मिन रब्बिही कलिमात फताब अलैहि। आदम अलैहि सलातु वस्सलाम ने अपने रब से कुछ कलिमात, कुछ दुआएं सीखी, फिर अल्लाह ताला ने उनकी तौबा को कबूल किया। इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम, वो तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला है। आदम अलैहि सलातु वस्सलाम की तौबा कबूल हुई कैसे? कुरान एक और मंजर पेश करता है। इंडिया पाकिस्तान के मौलवी कुछ और मंजर पेश करते हैं, वो कहते हैं जी आपने कहा मानना, देखिए आदम अलैहि सलातु वस्सलाम इतने अरसे तक रोते रहे, माफी मांगते रहे, माफी नहीं हुई, फिर एक दिन आदम अलैहि सलाम ने कहा अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अल्लाह ने कहा आदम तुझे क्या पता मोहम्मद का? कहा जब जन्नत से निकल रहा था तेरे अर्श के नीचे लिखा हुआ देखा था ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, मैं समझा कि यह बहुत बड़ी हस्ती है, इसकी इसके वास्ते से और इसके नाम से जो मांगेंगे मिल जाएगा। कहा हाँ आदम, इसका वास्ता देकर जो भी कोई सवाल करता है मैं पूरा कर देता। ये मौलवियों की बातें हैं, ये मन घड़त और झूठी कहानियां हैं। और कुरान हकीम क्या बयान करता है, आदम ने कुछ कलिमात सीखे, उन कलिमात को भी कुरान ने बयान किया। काला, दोनों ने कहा, सैयदना आदम ने, अम्मा हवा ने, दोनों ने कहा रब्बना ज़लमना अन्फुसना, ऐ अल्लाह हमने जुल्म किया, हम दोनों ने जुल्म किया अपनी जानों पर, वह इल्लम तगफिर लाना व तरहमना, अगर तू हमें माफ नहीं करेगा, तू हम पर रहम नहीं करेगा, लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, तो हम खसारा और घाटा पाने वालों में हो जाएंगे।
इस सिलसिले में इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा का दूसरा कौल है, वो फरमाते हैं सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, ऐ अल्लाह क्या तूने अपने दस्त मुबारक से मुझे पैदा नहीं फरमाया? मालिक ने फरमाया क्यों नहीं? सैयदना आदम ने अर्ज की, ऐ अल्लाह क्या तूने मुझ में रूह नहीं फूंकी? फरमाया हाँ। आदम ने अर्ज किया कि जब मुझे छींक आई तो क्या तूने नहीं फरमाया? अल्लाह तुझ पर रहम फरमाए, और क्या तेरी रहमत तेरे गज़ब पर गालिब नहीं? फरमाया हाँ। तो सैयदना आदम ने अर्ज की, ऐ अल्लाह क्या तूने मुझ पर यह लिख नहीं दिया था कि मैं ये काम करूंगा? अल्लाह ने फरमाया हाँ। आदम ने अर्ज की, ऐ अल्लाह अगर मैं तौबा कर लूं तो क्या वापस मुझे दोबारा जन्नत में लौटा दोगे? जो गलती मुझसे हुई, जो गुनाह मुझसे हुआ, मेरा मकाम, मेरी शान, मेरी अजमत, उसके बावजूद एक गलती की बिना पर मुझे यह सजा मिली, अगर मैं उस गुनाह से तौबा कर लूं, माफी मांग लूं, क्या अल्लाह मुझे दोबारा उस मकाम पे लौटा दोगे? तो मालिक ने फरमाया हाँ, अगर तू तौबा कर ले तो दोबारा तुझे तेरे मकाम पे पहुंचा दिया जाएगा। इमाम अब्दुल रज़्ज़ाक रहिमहुल्लाह फरमाते हैं इस मौके पर आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, अल्लाह अगर मैं तौबा और इस्तगफार कर लूं, तो मालिक ने फरमाया तुम्हारी तौबा कबूल करके जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। गलतियां आदम अलैहिस्सलाम से हुई, गलती इबलीस से भी हुई, शैतान से भी हुई, दोनों में फर्क क्या है? आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के प्यारे बंदे, उन्हें गलती का एहसास हुआ और फौरन अल्लाह की तरफ रजू किया, माफी मांगी, तकब्बुर नहीं किया, अकड़े नहीं, गरूर नहीं किया। इबलीस, इससे भी गलती हुई लेकिन इसने अपनी गलती पर अल्लाह से माफी नहीं मांगी, इसने रजू नहीं किया, ये अल्लाह की तरफ नहीं झुका, इस्तग़फ़ार नहीं किया, बल्कि अपनी गलती पर इसने तकब्बुर का अंदाज अपनाते हुए अपने लिए मोहलत मांगी, तो अल्लाह ने इसको मोहलत दे दी, जिसने जो मांगा उसको दे दिया गया। इबलीस ने तकब्बुर किया, मोहलत मांगी, अल्लाह ने मोहलत दे दी। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से माफी मांगी, इस्तग़फ़ार किया, तो अल्लाह ने उसको वो अता कर दिया। हम औलाद आदम है, अपनी जिंदगी की डायरियों को हमेशा अपने सामने रखिए, जब भी गुनाह हो जाए, गलती हो जाए, अल्लाह के दरबार में झुक जाइए, अल्लाह के सामने अपनी पेशानी को जमीन पर रख दीजिए, अल्लाह को यह अंदाज इतना पसंद है, अल्लाह को यह अंदाज इतना पसंद है कि जो अल्लाह के दरबार में आकर माफी मांगता है, अल्लाह उसकी माफियों को कबूल करके उसकी खताओं को माफ कर देता है। नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के बड़े प्यारे नबी, बड़ी अजीम हस्ती, अपनी कौम को तौहीद की दावत देते हैं, साल हर साल 950 साल कौम को ला इलाहा इल्लल्लाह का पैगाम सुनाते हैं, लेकिन बहुत थोड़े लोग ईमान लेकर आए, अक्सरियत कुफर की हालत पे रहे, हक पर लाने की बड़ी कोशिश की। अल्लाह के इस अजीम बंदे ने, अल्लाह के इस अजीम रसूल ने बड़ी कोशिश और मेहनत की ये लोग हक पर आ जाएं, ना आए, बहुत थोड़े लोग आए। जब कौम न मानी, अक्सरियत गुमराही पर रही, कुफर और शिर्क पर रही, तो अपनी कौम के लिए बद्दुआ करते हैं। मालिक बयान फरमाता है, इन्होंने कहा रब्बी ला तज़र अला अल-अर्ज़ मिन अल-काफिरीन दियारा, ऐ अल्लाह किसी काफिर को रूहे जमीन पर बस्ता ना रहने दे, इन्नका इन तज़रहुम युज़िल्लू इबादका वला यलिदू इल्ला फाजिरन कफारा, अगर इन कुफार को तो धरती पर रहने देगा, ये तेरे बंदों को गुमराह करेंगे और इनसे जो औलाद पैदा होगी वो भी सख्त बदकार और काफिर पैदा होगी। अल्लाह मालिक ने अपने बंदे की दुआ को कबूल किया, सैयदना नूह अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हुई, उनको कश्ती बनाने का हुक्म दिया गया। कौम इस पर भी मजाक कर रही है, कौम इस पर भी ठट्ठा कर रही है। जब अज़ाब का वक्त करीब आया, मालिक ने फरमाया हर जानदार में से जोड़ा जोड़ा और जो तुझ पे ईमान ले आए और अपने घर वालों को लेकर इस कश्ती पे सवार हो जाओ। ये सवार हो गए, अल्लाह ने आसमान को हुक्म दिया, आसमान ने बारिश बरसाया, जमीन से पानी उबला, आसमान से भी पानी और जमीन से भी पानी, और शदीद अज़ाब की सूरत। नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे को देखते हैं और फिर आवाज लगाते हैं, वनादा, पुकार लगाई। ये समझने वालों के अंबिया मुख्तियारे कुल होते हैं, जो चाहते हैं कर गुजरते हैं, उनका कंट्रोल, उनका तसर्रुफ,
حکومت ان کی, وہ کسی کے محتاج نہیں, وہ کسی کے پابند نہیں, بلکہ سارا اختیار وقت کے نبی کو ہوتا ہے, وہ مختار کل ہوتا ہے. اس منظر کو اپنے سامنے رکھیے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے کو آواز لگا رہے, وَكَانَ فِي مَعْزِلٍ, یہ نیچی جگہ کی طرف الگ تھلگ تھا. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو پکارا, یا بنی ارکب معنا, اے بیٹا ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جاؤ. وَلَا تَكُن مَعَ الْكَافِرِينَ, ہم سے الگ تھلگ رہ کر تم کافروں میں شامل نہ ہو, آ جاؤ ہماری کشتی میں شامل ہو جاؤ, یعنی مجھ پر ایمان لے آؤ اور اہل ایمان کی جماعت میں شامل ہو جاؤ. قَالَ سَآوِي إِلَى جَبَلٍ يَعْصِمُنِي مِنَ الْمَاءِ, کہنے لگا کہ میں پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھ جاؤں گا, بارش تو برس رہی ہے, پانی تو آ رہا ہے, عذاب تو آ گیا ہے, لیکن یہ پہاڑ بہت اونچا ہے, میں اس پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھ جاؤں گا, یہ مجھے پانی سے بچا لے گا, میں غرق نہیں ہوں گا, بچ جاؤں گا. قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم, کہا میرے بیٹے آج اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا, جس پہ اللہ رحم کرے وہ عذاب سے بچے گا, اور جس پہ اللہ رحم نہ کرے نہ وہ پہاڑ پہ چڑھ کے بچ سکتا, نہ وہ غار میں چھپ کے بچ سکتا. آج بچت نہیں ہے, بچت کا ایک راستہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کر کے میری کشتی میں سوار ہو جا. وحال بینہم الموج فکان من المغرقین, ابھی یہ باتیں ہو رہی باپ بیٹے کے درمیان, ایک موج آتی ہے, پانی کی لہر آتی ہے, اور ان دونوں کے درمیان حائل ہو گئی اور بیٹا غرق ہو گیا. ونادى نوح ربه فقال رب ان ابني من اهلي وان وعدك الحق. نوح علیہ الصلوۃ والسلام وہیں سے اپنے رب کو پکارتے ہیں. نبی مختار کل ہوتے تو کہتے پانی کو میرے بیٹے کو غرق نہ کرنا, اگر نبی کا تصرف ہوتا, اگر نبی کے اختیار میں ہوتا, مختار کل اللہ ہے, باقی سارے اس اللہ کے سامنے سوالی ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اللہ ان ابنی من اہلی, یہ تو میرا بیٹا ہے, یہ میرے اہل و عیال میں سے ہے. وان وعدک الحق, اللہ تیرا وعدہ بھی سچا ہے. وانت احکم الحاکمین, اور تو سب فیصلہ کرنے والوں سے بڑھ کر فیصلہ کرنے والا ہے. تو نے کہا تھا تیرا اہل و عیال بچے گا, یہ میرا بیٹا میری آنکھوں کے سامنے غرق ہو رہا. مالک فرماتا ہے قال يا نوح انه ليس من اهلك, ہم نے کہا اے نوح, مالک نے آواز لگائی اے نوح, انه ليس من اهلك, یہ تیری اہل میں سے نہیں ہے, یہ تیرا بیٹا نہیں ہے, تیرے اہل میں سے نہیں ہے. اور یہاں اہل سے مراد وہ جو ان پر ایمان لے آئے. اگر نبی کا بیٹا بھی نبی پر ایمان نہ لے کر آئے, وہ اس لیے نہیں بچ سکتا کہ یہ نبی کا بیٹا ہے. یاد کر لیجئے خالق کائنات کے اس اصول کو, نبی کا بیٹا اگر نبی پہ ایمان نہ لائے, وہ اس لیے نہیں بچ سکتا کہ یہ نبی کا بیٹا ہے. جو اس امیدوں پر بیٹھے ہیں, ہم نے فلا پیر صاحب کی بیعت کر رکھی ہے, ہم نے فلا سلسلہ پکڑ رکھا ہے, ہمارا نام تو پیر جیلانی کے رجسٹر میں لکھ گیا, ہم سلسلہ قادریہ کے بیعت ہو گئے, بابا جی جانے اللہ جانے آپ ہی چھڑا لیں گے. وہ قوال کہتا ہے نا, نہ میں مکے گیا, نہ سو سو جمعے پڑے, نہ میں گنگا گیا, نہ میں اشنان کیتا, نہ میں نے تسبیح پھیری, نہ میں نے چلے کاٹے, میں نے کچھ بھی نہیں کیا, نہ نمازیں پڑھی, نہ تو میں مسلمانوں والی پارٹی میں ہوں, نہ میں ہندوؤں والی پارٹی میں ہوں. مکے گیا گل بن دی نہیں, پاوے سو سو جمعے پڑھ آئیے, گنگا گئے گل بن دی نہیں, پاوے سو سو ہوتے کھائیے. وہ کہتا ہے یہ پارٹی بھی ٹھیک ہے, یہ بھی ٹھیک ہے, دونوں جڑا جتھے لگا ہے ٹھیک لگا ہے. کہتا ہے لیکن میں نے یہ بھی نہیں کیا, یہ بھی نہیں کیا. بلے شاہ نو مرشد ملیا, انہیں ایویں ہی جا بخشایا. کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں, کوئی ایمان لانے کی ضرورت نہیں, بس مرشد ٹاپ کلاس پکڑ لو. وہ مرشد پکڑا نہیں گیا, بندے کی جان چھٹ گئی.
भावे सौ सौ जुमे पढ़ आइए मक्के गया गल मुकदी नहीं भावे सौ सौ जुमे पढ़ आइए गंगा गया मुकदी नाही भावे सौ सौ गोते खाइए गया गया गल मुकदी नाही भावे सौ सौ पंड पड़ आइए बुल्ले शाह गल तायों मुकदी जदो मैनू दिलों गवाइए बुल्ले शाह गल ताइयों मुकदी जदों मैनू दिलों गवाइए ना मैं पूजा पाठ जो कीती ते ना मैं गंगा नहाया ना मैं पंज नमाज़ा पढ़िया ते ना मैं पंज नमाज़ा पढ़िया ना तस्बा खड़काया ना मैं तीहो रोजे रखे ना मैं चिल्ला पमाया बुल्ले शाह नू मुर्शद मिलिया उने ऐवें जा बख्शाया बुल्ले शाह नू मुर्शद मिलिया यह नबी का बेटा है और वो नबी कह रहे हैं अल्लाह तेरा वादा हक मेरा बेटा मेरी आंखों के सामने खड़क हो गया अलैहि सलातु वस्सलाम इन्नहु लैसा मिन अहलिक ये तेरे अहल में से नहीं है इन्नहु अमलुन गैरु सालेह इसके अमल साले नहीं थे इसके अमल अच्छे नहीं थे क्या साबित हुआ निजात का एक ही रास्ता है अल्लाह पर ईमान लाया जाए अमल साले हो और अगर अल्लाह पर ईमान नहीं है अमल साले नहीं है तो वो नबी का बेटा भी हो तो क़यामत के दिन इस बुनियाद पे निजात नहीं हो सकती निजात ला इलाहा इल्लल्लाह पर है बिरादरी इज़्ज़त पे नहीं शख्सियत पे नहीं फला और फला की औलाद पे नहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है जिसके अमलों ने उसे पीछे कर दिया उसका हस्ब नसब उसे आगे नहीं कर सकता जो अमल की बुनियाद पर फेल हो गया वो फला का मुरीद और फला का बेटा फला की हस्ती को पकड़ने वाला और फला झंडे के पीछे चलने वाला कयामत के दिन जिसके अमल उसे नीचे करेंगे उसका हस्ब नसब उसे ऊंचा नहीं कर सकेगा फला तसअली मा लैसा लका बिही इल्म ऐ नूह जिस चीज का तुझे इल्म नहीं हमसे उसका सवाल न करो इन्नी आइज़ुका अन तकूना मिनल जाहिलीन मैं तुझे नसीहत करता हूं कि तू जाहिलों में सना हो जाए अपने बेटे की सफारिश जिस चीज का तुम्हें इलम नहीं वो न करो माली कहता है मैं नसीहत करता हूं कहीं तू जाहिलों में सना हो जाए قال ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم فوراً اللہ کی طرف آواز لگاتے ہیں झुकते हैं अपने जुमलों पर माफियों का सवाल करते हैं قال ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں میں تجھ سے اس چیز کا سوال کروں جس چیز کا مجھے علم نہیں دیا گیا وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں میں تجھ سے اس چیز کا سوال کروں जिसका मुझे इल्म नहीं जो लोग कहते हैं अंबिया आलिमुल गैब होते हैं उन्हें सारा कुछ पता होता है अगर उन्हें सारा कुछ पता हो तो नूह अलैहि सलातु वस्सलाम के इस जुमलों का क्या तर्जुमा करोगे ऐ अल्लाह मैं तेरी पनाह में आता हूं मैं तुझसे उसका सवाल करूं जिसका मुझे इल्म ना हो आलिमुल गैब सिर्फ अल्लाह की जात है
अल्लाह जिसको जो चाहे बता दे उसको पता लग जाता है, और अल्लाह ना बताए किसी को कुछ पता नहीं, ना किसी नबी को पता लग सकता, ना किसी रसूल को पता लग सकता, अगर अल्लाह वही ना करे। जो लोग ये दावा करते हैं हमारे नबी या अंबिया की जमात या उलिया की जमात, मा ख्यान व मा यकून, जो हो गया जो होना उनको सबकी खबर है, वो अपने दावे के अंदर झूठे हैं। नबी कह रहे हैं, नूह अलैहि सलातु व सलाम कह रहे, अल्लाह मैं तेरी पनाह में आता हूं उस चीज से, मैं सवाल करूं तुझसे उसका जिसका मुझे इल्म ना हो, और अगर तू मुझे माफ नहीं करेगा और अगर तू मुझ पर रहम नहीं करेगा, अकुम मिनल खासिरीन, ऐ अल्लाह मैं तो खसारा पाने वालों में से हो जाऊंगा, मैं घाटा पाने वालों में से हो जाऊंगा। इन आयात से मालूम हुआ कि नूह अलैहि सलातु व सलाम ने फौरन अपनी गलती का एतराफ किया, तौबा इस्तगफार करते हुए अल्लाह की तरफ रुजू किया, अल्लाह ने उनकी इस खता को माफ कर दिया। मूसा अलैहि सलातु व सलाम बड़े अजीम, बड़ी अजमतों वाले, बड़े शान वाले, बड़े मकाम वाले, बड़े मर्तबे वाले, अल्लाह के हुक्म से कोहे तूर पे गए। मालिक अपने इस नबी का हाल बयान करता है कुरान हकीम के अंदर कसरत के साथ, मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम के हालात का जिक्र है। कोहे तूर पे जाते हैं, इबादत में मशगूल हो जाते हैं, और जब इबादत की ये 40 दिन की मुद्दत गुजरती है, पूरी होती है, तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम को हम कलामी के शरफ से नवाजा है। कलीमुल्लाह कहा जाता है, अल्लाह से कलाम करने वाले। जब अल्लाह ने हम कलामी के शरफ से नवाजा, बड़े खुश हुए, और खुशी में आकर मोहब्बत में आकर कहने लगे, रब्बी अरिनी अंजुर इलैक, ऐ अल्लाह मैं तेरा दीदार करना चाहता हूं, मैं तुझे देखना चाहता हूं। मालिक फरमाता है, लन तरानी, ऐ मूसा तू मुझे नहीं देख सकता। इस पहाड़ को देखिए, अगर ये अपनी जगह पर ठहरा रहा खड़ा रहा तो हो सकता है फिर तू देख ले। वलाकिन انظر الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تراني, इस पहाड़ को देखो, अगर ये अपने मकाम पे बरकरार रहा तो फिर तुम मुझे देख लोगे। लेकिन मालिक, فلما تجلى ربه للجبل دكا وخر موسى صائقا, जब अल्लाह ने अपनी तजल्ली पहाड़ पे डाली, वो रेसा रेसा हो गया और मूसा अलैहि सलातु वसलाम गिर गए, बेहोश हो गए। فلما افاق قال سبحانك سبحانك تبت اليك, जब उन्हें होश आई संभले, कहने लगे, अल्लाह तू पाक है, अल्लाह तू पाकीजा है, तू पाक है, तुबतु इलैक, मैं तेरी तरफ रजू करता हूं, तौबा करता हूं, मैं तुझसे माफियों का सवाल करता हूं। वान अव्वलुल मुमिनीन, और मैं ईमान लाने वालों में सबसे पहले ईमान लेकर आता। मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम ने अल्लाह से यह मुतालबा किया। अब तो बहुत, मूसा अलैहि सलाम तो बहुत बड़ी हस्ती, अल्लाह के नबी, बहुत बरगजीदा शख्सियत, बड़ी अजीम जात, या तो मामूल बन गया है। एक मुरीद कहता है, पीर जी अल्लाह की ज़ियारत करने को जी चाहता है। उसने कहा, अच्छा आज ईशा की नमाज पढ़े बगैर सो जाना, अल्लाह की ज़ियारत हो जाएगी। मुरीद ने आधा टोटके पे अमल कर लिया, फर्ज पढ़ लिए, सुन्नतें छोड़ के सो गया। रात को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आ गए, कहने लगे, मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है, तूने मेरी सुन्नतें क्यों छोड़ी है। ये सुबह उठकर पीर साहब के पास आता है, जी शाह जी अद्धी गल मनी सी, सुनता कोई नहीं पढ़िया, तो नबी पाक आ गए। का बेवकूफ, अगर फर्ज ना पड़ता तेरा मकसूद पूरा हो गया। मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम की आवाज़ें पे गौर कीजिए, अल्लाह मैं तुझे देखना चाहता हूं,
مالک کا جواب بھی سنیے, لن ترانی, تو نہیں دیکھ سکتا, دنیا کی اس آنکھ سے کوئی اللہ کا دیدار نہیں کر سکتا. اہل ایمان جنت میں اللہ کا دیدار کریں گے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, جیسے تم چودھویں کے چمکتے ہوئے چاند کو دیکھتے ہو اور تمہیں کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوتی اس کو دیکھنے میں, قیامت کے دن تم ایسے اپنے اللہ کا دیدار کرو گے. اللہ اپنے بندوں کو بلائے گا, اکٹھا کرے گا یوم مزید, عنایتوں والے دن, کہے گا مانگو میرے بندوں, کیا مانگتے ہو؟ بندے کہیں گے اللہ تو نے ہماری خطا نہیں معاف کی, تو نے ہماری نیکیوں والے پلڑے کو بھاری نہیں کیا, تو نے ہمیں جنت سے جنت میں داخل نہیں کیا, جہنم سے نہیں بچایا, یہ تیری بڑی بڑی عنایتیں ہیں, اب کیا مانگے؟ کہا مانگو کیا مانگتے ہو؟ کہا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا. مالک فرمائے گا بندو اگر میں تم سے راضی نہ ہوتا تو میں جنت نہ دیتا. جنت میں آئے ہو میری رضا مندی کا سرٹیفکیٹ لے کر, مانگو کیا مانگتے ہو؟ بندے کہیں گے اللہ پھر اپنا دیدار کروا دے, اللہ اپنے نور کے پردوں کو ہٹا کر اپنے بندوں کو اپنا دیدار کروائے گا. اللہ تجھے تیرے پیارے چہرے کا واسطہ ہے, ربا ہم جتنے بیٹھے ہیں تجھ سے دعا کرتے ہیں ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرمانا جو قیامت کے دن جنت میں تیرے چہرے کا دیدار کریں گے. جنت کی یہ عظیم نعمت کا, یہ عظیم نعمت کا فائدہ اٹھائیں گے. رب کی قسم, رب کی جنت میں رب کے دیدار سے بڑھ کر کوئی نعمت ہی نہیں ہوگی. جنتی سب کچھ بھول جائیں گے اپنے اللہ کے چہرے کا دیدار کر. یہ نعمت جنت میں ملے گی, دنیا کی آنکھ سے دنیا میں رہتے ہوئے کوئی اللہ کو نہیں دیکھ سکتا. نبی نے کہا اے اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. مالک نے فرمایا لن ترانی, اے موسیٰ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا. مولوی طارق جمیل صاحب کہتے ہیں اپنے بیان میں دعا مانگتے ہوئے, اے اللہ تیرے پاؤں پکڑنے کو جی کرتا ہے, اے اللہ آیا آیا ہماری ضد مان لے تو ہمارے سامنے ہوتا, ہم تیرے پاؤں پکڑ لیتے, ہم تجھ سے چمٹ جاتے, ہم ضد کرتے, ہم روتے دھوتے, ہم لوٹ پوٹ ہوتے ہیں تیرے آگے پیچھے, یا اللہ ہم شور مچاتے. اللہ نبی کو کہہ رہا ہے, نبی تو مجھے دیکھ نہیں سکتا, اور یہاں دعوے دار رب کے پاؤں پکڑنے کے کہہ رہے ہیں تیرے پاؤں پکڑنے. لا حول ولا قوت الا باللہ. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فوراً اپنے جملوں سے توبہ کی اور کہا اللہ میں ایمان لانے والوں میں سب سے پہلے ایمان لاتا ہوں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب طور پہ گئے ہوئے, پیچھے قوم کو ہدایت کر گئے تھے کہ ہارون علیہ الصلوۃ والسلام تمہارے پاس ہے, ان کی بات ماننا, میرے پیچھے یہ تمہاری نگرانی کریں گے. سامری جادوگر, اس نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم سے وہ زیورات جو لیے پھرتے تھے وہ سونا لیا اور ان کو ایک بچڑے کی شکل میں ڈھال لیا, پھر اس کے اندر ایک مٹھی مٹی کی پھینک دی جس سے آواز نکلنے لگی. وہ کہنے لگا کہ یہی تمہارا الہ ہے, تمہارا الہ یہی ہے, یہی معبود ہے. موسیٰ کہاں پہاڑوں پہ اللہ کی ملاقات کے لیے گیا, اصل الہ تو یہی ہے, وہ کہاں پہاڑوں کے اندر ڈھونڈتے پھر رہے ہیں کس الہ کو, یہی الہ ہے, اسی کو پوجو. عجیب بات کہ قوم موسیٰ سامری کی باتوں میں آ کر اس کی پوجا کرنا شروع کر دیتی ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ اطلاع دیتا ہے تیرے بعد تیری قوم سامری کے چکر میں آ کر اس بچڑے کو پوج رہی ہے. انہیں اتنا غصہ آیا, اتنے شدید ناراض ہوئے, تورات کی جو تختیاں ان کے ہاتھ میں تھی وہ بھی گر گئی. واپس آتے ہیں اپنی قوم کے پاس اور قوم سے پوچھتے ہیں تم نے یہ کیا کیا, کیا میں اتنے دن کی جدائی تم پہ بھاری ہو گئی تھی, تم نے یہ کیا ظلم کیا, اس شرک کی وادی میں گر گئے. اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ناراضگی سے یہاں درس ملتا ہے کہ شرک ایسی لعنت ہے کہ نبی اس کو کبھی برداشت ہی نہیں کر سکتے.
सामरी से पूछा, तूने ये क्या किया? कहा, मैंने वो कुछ देखा जो बनी इसराइल में से किसी और ने नहीं देखा। जब फिरौन के गर्क होने का वक्त था, जिब्राइल अलैहि सलातु वस्सलाम आए, उनके घोड़े के सुम जहां पर लगते थे उसकी मिट्टी में जिंदगी के आसार पैदा हो जाते। मैंने उस मिट्टी में से एक मुट्ठी भर ली और इस बछड़े के मुंह में, इस बछड़े के अंदर मैंने उस मिट्टी को फेंक दिया तो इसके अंदर भी जिंदगी के आसार पैदा हो गए। आवाजें आने लग गई। सैयदना मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम सामरी से कहने लगे, तेरी दुनिया की सजा कि तू पागलों की तरह मारा मारा फिरेगा, कोई इंसान तेरे करीब आने लगेगा तो तू उसको आवाज लगाकर कहेगा, भागते हुए देखो मुझे हाथ ना लगाना, ये तो दुनिया का आदाब है और तेरे लिए, तेरे जैसे मुशरिकों नाफरमानों के लिए आखरत में अजाब अलीम है जिसमें तू मुबतला होकर रहेगा। मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम अल्लाह से पूछते हैं, अल्लाह मेरी कौम ये जुर्म कर बैठी, क्या इनके लिए कोई माफी की सूरत है? अल्लाह ने कहा, हां इनके लिए माफी है और उस माफी का तरीकाकार यह है, जिन्होंने शिर्क किया बछड़े को पूछ के वो बैठ जाए और जो शिर्क से दूर रहे, जिन्होंने शिर्क नहीं किया वो खड़े रहे और नेजे हाथों में ले ले और एक दूसरे को कत्ल करे। कुरान हकीम बयान फरमाता है, वइज काल मूसा लिकौमिही या कौमी इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम बितखाज़िकुम अल-इजला फतूबू इला बारिकुम फक्तलू अनफुसकुम। जब मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, ए मेरी कौम, तुमने बछड़े को माबूद ठहरा कर अपनी जानों पर जुल्म किया है। और इससे पहले मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम ने उस बछड़े को जला डाला, उसकी राख कर दी, समुद्रों में बहा दी। और याद कर लीजिए, इलाह इतना मजबूर नहीं हुआ करता कि कोई उस पर हमला करे और अपना भी दिफा ना कर सके, वो इलाह होता है। अल्लाह के घर को गिराने के लिए अब्रहा आया था, अब्दुल मुत्तलिब गए थे, कहा मेरे ऊंट तूने पकड़े हैं, वो ऊंट मुझे दे दे। कहा, अजीब बात है, मुझसे ऊंटों का सवाल करता है, मैं तो तेरा काबा गिराने आया। कहा, ये ऊंट मेरे हैं, मैं मांगने आया हूं, मुझे दे दे। काबे की तरफ जब बढ़ेगा, जिसका काबा है वो खुद ही बिगड़ लेगा, ये ऊंट मेरे हैं, ये मुझे दे दे। तू आगे होकर तो देख अल्लाह तुझसे कैसा इंतकाम लेता है, ये भी कोई इलाह है जिसको जला दिया जाए, जिसकी राख बहा दी जाए, जो फौत हो जाए, जो मर जाए, जिसको कब्रों में दफन कर दिया जाए, वो भी मुश्किल कुशा होता है, वो भी किसी का माबूद होता है, क्या उसको भी सजदे किए जा सकते हैं? क्या उसके लिए भी रुकू होता है? जिसमें संज्ञा करने की ताकत ना रही, गुसल करने की ताकत ना रही, कफन बदलने की, पहनने की ताकत ना रही, चल के कब्रिस्तान जाने की ताकत ना रही, दफनाने के बाद अहले शिर्क कहते हैं जो कुछ मिलता है सरकार की कब्र से ही मिलता है, लेना है बाबा जी की दरबार पे आके बैठ जाओ। बाबा के दरबार का आया हुआ झोली खाली लेके नहीं जाता, अरे ये महबूद नहीं है, ये झूठ है तुम्हारा, महबूद बरहक सिर्फ अल्लाह की जात है। तुमने बछड़े को महबूद बनाकर अपनी जानों पर जुल्म किया, अब पैदा करने वाले के सामने तौबा करो और अपने आप को कत्ल करो। ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِنْدَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ, तुम्हारे खालिक के नजदीक तुम्हारे हक में यही बेहतर, फिर इसने तुम्हारी तौबा कबूल कर ली, बेशक वही बहुत तौबा कबूल करने वाला और निहायत रहम करने वाला। बछड़े की पूजा करने वाले बैठ गए, दूसरे खड़े रहे, नेजे पकड़ लिए, अल्लाह की शान, अंधेरा छा गया, शदीद अंधेरा छाया, एक दूसरे को कत्ल किया और 70,000 लोग कत्ल हुए। ऐ मोहम्मद अलैहि सलातु वस्सलाम की उम्मत, मुबारक हो तुम्हें वो रहमतों वाले रसूल, तुम पर रब की कितनी मेहरबानी है, बड़े से बड़ा गुनाह भी हो जाए
सच्चे दिल से एक मरतबा अल्लाह को कह दो, अल्लाह मैं तौबा करता हूं, अल्लाह तुम्हारे गुनाह को माफ कर देगा। ये कौम मूसा कहीं कि तौबा नहीं देखी, गुनाह पर माफी कैसे मिली? 70,000 लोग कत्ल हुए और हमारे लिए अल्लाह की रहमतें कितनी है, 70 साल तक गुनाह करते रहो फिर एक मरतबा अल्लाह के दरबार में माफी का सवाल कर लो, अल्लाह सारे गुनाहों को माफ कर देते। लेकिन इस उम्मीद पर गुनाह ना करो, अभी जवान है गुनाह कर ले, बुढ़े होवांगे दाढ़ी रख लांगे, हजे दाढ़ी रखने की केड़ी लोड़ है। कोई बंदा रब से लिखवा कर नहीं आया, उसकी मौत कब आ जाए। इस नियत पे नमाजें ना छोड़ो कि जब बूढ़े होंगे काम ही कोई नहीं होगा, घरों भी वेले दुकानों भी वेले मसीते ही पे रहे, फिर किड़े काम होना, फिर दुकानदारी करनी। जब बूढ़े हो जाएंगे ना क्रिकेट मैच में देखने को दिल करेगा, पल्ले कोई शहर रहेगी नहीं, ना गाने सुनने को दिल करेगा, और वो तस्बीह पकड़ लेंगे, अल्लाह अल्लाह खैर चलो, मस्जिद से आए मस्जिद गए, मस्जिद से आए मस्जिद गए। अरे कोई लिखवा कर लाया है, बूढ़ा होके मरेगा। इस उम्मत के लिए अल्लाह की रहमत है, माफी मांगने पर गुनाह माफ, लेकिन गुनाहों की तौबा की उम्मीद पर गुनाहों की वादी के अंदर ना गिरे रहो। यूनुस अलैहि सलातु वस्सलाम अल्लाह के बड़े प्यारे बंदे अपनी कौम को दावत तौहीद देते रहे, शिर्क से रोकते रहे, कौम न मानने पर आई, एक दिन निकल पड़े और उनको कहकर निकले के 3 दिन के अंदर अंदर तुम्हारे ऊपर अजाब आ जाएगा, अल्लाह की वही का इंतजार किए बगैर चल पड़े। दरियाए फुरात पे आए, मुसाफिरों की कश्ती तैयार, ये बैठ गए कश्ती में, कश्ती जब पहुंची अंदर पानी के, तेज हवाओं ने घेर लिया, कश्ती वाले अपने अकीदे के मुताबिक कहने लगे, लगता है कोई गुलाम अपने आका से भाग कर आया है और वो हमारे दरमियान मौजूद है। यूनुस अलैहि सलातु वस्सलाम ने उनका ये जुमला सुना तो कहने लगे, अल्लाह की वही का इंतजार किए बगैर तो मैंने अपनी कौम को छोड़ा है। कहने लगे, कश्ती वालों वो गुलाम मैं हूं, लेकिन उनकी इज्जत उनकी बुजुर्गी उनकी शान उनका मर्तबा देखकर कश्ती वाले मानने पर तैयार ना हुए। कहा, कुरा निकालते हैं, पर्चिये लिखते हैं, किसका नाम निकलता है, 3 मर्तबा तीनों मर्तबा नाम यूनुस अलैहि सलातु वस्सलाम करें। उन्होंने उठाया पानी में फेंक दिया या यूनुस अलैहि सलाम ने खुद छलांग मार दी। अल्लाह ने मछली को हुक्म दिया, वो मछली आई और नबी को निगल के पानी की तह के अंदर जाकर बैठ गई। अब ये अल्लाह की तरफ से हुक्म था, वो मछली की खुराक नहीं थे बल्कि अल्लाह ने उनको उस मछली के पेट में कैद करके उस पानी की तह में बिठा दिया। पानी की तह में जब पहुंचे तो बजरिए कंकरिए अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही। यूनुस अलैहि सलातु वस्सलाम ने भी उस अंधेरे के अंदर से आवाज लगाई। मालिक का फरमान सुनिए, वज़न्नूनी इस ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك سبحانك اني كنت من الظالمين। और मछली वाले को याद करो जब अपनी कौम से नाराज होकर गुस्से की हालत में चल दिए और ये ख्याल किया कि हम इन पर काबू नहीं पा सकेंगे, आखिर अंधेरे में अल्लाह को पुकारने लगे, तेरे सिवा कोई महबूद नहीं, ला इलाहा इल्ला अंत, तेरे सिवा कोई मुश्किल कुशा नहीं, ये नबी है इन पर मुश्किल आई है, मुश्किल में फंसे हैं और मुश्किल कुशाई करवाने के लिए सच्चे मुश्किल कुशा को पुकार रहे, ला इलाहा इल्ला अंत, अल्लाह तेरे अलावा कोई मुश्किल कुशा नहीं, सुभानक तू पाक है, इन्नी कुंतु मिन ज़ालिमीन, गलती तो मुझसे हुई, खता तो मुझसे हुई। अल्लाह ने यूनुस अलैहि सलातु वस्सलाम की दर्द भरी इस दुआ को कबूल किया, मछली को हुक्म दिया, उन्होंने साहिल पे आकर उगल दिया। फस्तजबना लहू व नजैनाहु मिनल गम व कذلك ننجي المؤمنين,
तो हमने उनकी दुआ कबूल कर ली, इन्हें गम से निजात बख्शी, और ईमान वालों को हम इसी तरह निजात दिया करते हैं। गलती हो गई, अल्लाह से माफी मांग ली, अल्लाह ने फौरन माफियों को कबूल करके, दुआओं को कबूल करके माफी अता कर दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी को कोई गम हो, किसी को कोई परेशानी हो, वह उन अल्फाज के साथ दुआ करे जिन अल्फाज के साथ मछली वाले यानी यूनस अलैहि सलाम ने की, अल्लाह उसकी परेशानी को दूर कर देगा। ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, इस दुआ को याद कर ले। कोई परेशानी, दुनिया का कोई गम, दुनिया का कोई हम हो, ये अल्फाज कसरत से पढ़ें, अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह जरूर उस परेशानी से निजात अता फरमा देगा। यूनस अलैहि सलातु वस्सलाम की कौम को अंदाजा हो गया कि ये जो हमें छोड़कर चले गए, 3 दिन की मोहलत हमें दे गए, अज़ाब के आसार भी नजर आने लग गए, ये वाकई सच्चे रसूल थे। उन्होंने अपने बच्चों को, अपनी बीवियों को, अपनी औरतों को लिया, अपने मवेशियों को लिया, सहरा की तरफ निकल आए। नबी उनको कह गए थे 3 दिन में अज़ाब आ जाएगा, उन्होंने देखा नबी भी नहीं है, धमकी भी दे गए, नजर आता है वो सच्चे थे। अपनी मवेशियों को, बीवी बच्चों को लेकर सहरा में आ गए और अल्लाह से माफी मांगनी शुरू कर दी। मालिक बयान फरमाता है, और ये याद कर लीजिए, ये खास एहसास यूनस अलैहि सलातु वस्सलाम की कौम के लिए है, उनकी बिरादरी के लिए, उनके मानने वालों के लिए, उस बस्ती और उस कौम के लिए, कि अल्लाह का अजाब जब आ जाए फिर तवा नहीं करता, लेकिन यहां अजाब आके उनका ईमान फायदा मंद हुआ उनके लिए, और अल्लाह ने उस अजाब को टाल दिया। फलौला कानत क़रियतुन आमनत फनफ़अहा ईमानुहा इल्ला क़ौम यूनुस लम्मा आमनु कशफना अन्हुम अज़ाब अल-ख़िज़्य फिल हयाति दुनिया वमत्तअनाहुम इला हीन। तो कोई बस्ती ऐसी क्यों ना हुई कि ईमान लाई हो तो उसके ईमान लाने से उसे नफा दिया हो, सिवाय यूनस अलैहि सलातु वस्सलाम की कौम के। जब वो ईमान ले आए तो हमने रुसवाई के अज़ाब को दुनियावी जिंदगी में उन पर से टाल दिया और उनको एक खास वक्त तक के लिए जिंदगी से फायदा उठाने का मौका दिया। गलती हो गई, नबी उनको गारंटी देकर चले गए, बताकर धमकी देकर चले गए 3 दिन में अज़ाब आने वाला है, लेकिन इन्होंने अल्लाह के दरबार में रुजू किया, सच्ची तौबा की, अल्लाह ने उस तौबा को कबूल कर लिया। सही बुखारी में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 इंसान सफर कर रहे, रास्ते में बारिश शुरू हो गई, इन्होंने गार के अंदर पनाह ले ली, गार में छुप गए, पहाड़ पे से पत्थर गिरा और उसने गार के दहाने को बंद कर दिया। अब पत्थर को कौन जोर लगा के हिलाए, उस चट्टान को कौन गिराए, और उस गार के अंदर कौन सा बाबा तशरीफ लाए, किसको पुकारे। अहले तौहीद कभी भी अल्लाह की इबादत में गैरों को शरीक नहीं किया करते। उनमें से कहने वाले ने कहा, अपनी नेकियां याद करो, अल्लाह से उन नेकियों का वास्ता वसीला देकर दुआ करो, अल्लाह तुम्हारी उन दुआओं को कबूल करके तुम्हें यहां से निजात अता फरमा दे। एक दुआ करने वाला कहता है, अल्लाह मेरे बूढ़े वालदैन थे, बीवी बच्चे थे, मैं उनके लिए बकरियां चराया करता था, एक दिन दरख्तों के पत्तों की तलाश में मैं दूर निकल गया, मेरी रूटीन यह थी, जब आता दूध दोता, दूध तैयार करता, सबसे पहले अपने बूढ़े मां बाप को पिलाता, फिर अपने बीवी बच्चों को पिलाता। मां बाप बूढ़े हो जाए, अक्सरियत अल्लाह महफूज फरमाए तो फरमाए, अक्सरियत मां बाप की गुस्ताख बन जाती है, बीवियों के पीछे लगकर मां से लड़ाई, बाप से लड़ाई,
फल लेके आएंगे। बड़े खुश नसीब हैं वो जो फल लाते हैं, पहले अपनी मां के सामने, अपने बाप के सामने रखते हैं, फिर वो जो दे वो अपनी बीवी को दे आते हैं। और बड़े बदनसीब है वो जो माँ बाप से छुपाकर पहले बीवियों को, पहले दोस्तों को, अरे माँ बाप ये हस्ती ही अजीब है, ये अपने मुंह में लुकमा बाद में डालते हैं, औलाद के पेट को पहले भरते हैं। सैयदा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है, एक औरत सवाली बन के आई मेरे पास, 3 खजूरें थी मैंने दे दी, इसके पास 2 बेटियां थी, इसने 1 खजूर 1 बेटी को दे दी, 1 खजूर 1 बेटी को दे दी, 3री खजूर अपने मुंह में डालने लगी, इसकी बच्चियों ने जल्दी जल्दी वो खजूर खाकर अपनी मां का मुंह देखना शुरू कर दिया। मां का हाथ जो मुंह तक उठ चुका था वो वापिस आया, उस खजूर के भी 2 हिस्से करके एक इसके मुंह में डाल दिया, एक इसके मुंह में डाल दिया। सैयदा कायनात फरमाती है, मुझे बड़ी हैरानी हुई इसके इस जज्बे पर, मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया, आपने फरमाया आयशा इसके इस अमल से अल्लाह ने इसको जन्नत अता कर दी है। मां बाप बच्चा बीमार हो जाए रातों को जागते हैं औलाद के सुकून के लिए, हर गम हर दुख बर्दाश्त करते हैं हमारी औलाद सुकून से रहे, लेकिन औलाद जवान हो जाए मां बाप को ठोकरे मारते हैं, मां बाप को धक्के देते हैं, मां बाप को गालियां देते हैं, मां बाप को घरों से निकाल देते हैं, आला चीज अपनी बीवी को लाकर देंगे और बेगम कुछ बचा देगी तो बचा खुचा इन बूढ़ों के सामने डाल देंगे। कभी ना भूलना, आज जो तुम अपने मां बाप के साथ सलूक कर रहे हो, कल को जब तुम मां बाप बनोगे तुम्हारी औलाद इससे बुरा सलूक करेगी, जैसी करनी वैसी भरनी। ये दुआ मांगने वाला कहता है, अल्लाह मैं दूध निकालता पहले मां को पिलाता, पहले बाप को पिलाता, बचता फिर मैं अपने बीवी बच्चों को पिलाता। एक दिन मैं दूर निकल गया, लेट वापिस आया, मेरे आने तक मां भी सो चुकी थी, बाप भी सो चुका था, अब बच्चे मांग रहे हैं, दूध दूध कर रहे हैं, मैं दूध का प्याला लेके मां बाप के सरहाने खड़ा हूं, बच्चे रो रहे हैं, मेरे कदमों में लोटपोट हो रहे हैं, इनको इसलिए नहीं देना कि पहले मैं मां बाप को दिया करता था इनको बाद में, और मां बाप को इसलिए नहीं दे रहा कि बूढ़े बंदे हैं, मुश्किल से आंख लगी है, अगर रात को उठा दिया पता नहीं दोबारा नींद भी आएगी या नहीं आएगी, सारी रात मैं एक टांग पर मां बाप के सरहाने खड़ा रहा और ये बच्चे मेरे पांव में बाबा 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 करते रोते रोते सो गए। ऐ अल्लाह मैंने अपने बच्चों को रुलाना बर्दाश्त किया, भूखे सुलाना बर्दाश्त किया, अपने मां बाप से पहले मैंने इनको दूध नहीं दिया। ऐ अल्लाह तू हम पे रहम कर दे, ये पत्थर हटा दे, हम आसमान को देख ले। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पत्थर थोड़ा सा हट गया। दूसरा कहने लगा, अल्लाह मेरे चचा की बेटी थी, मुझे उससे बड़ी मोहब्बत थी, मैंने उससे कहा अपना आप मेरे हवाले कर दे, वो ना मानी, वो मजबूर होगी, उसने 100 दिनार की शर्त लगाई, मैंने मजदूरी करनी शुरू की, 100 दिनार जमा किए, जब 100 दिनार जमा कर लिए मैं फिर उसके पास गया, उसको 100 दिनार दिखाए दिए, फिर उसे कहा अपना नफ्स मेरे हवाले कर दे, वो मान गई, उसने अपना आप मेरे हवाले कर दिया, और जब मैं बैठ गया उसकी टांगों में, उसकी जुबान से जुमला निकला इत्तकिल्लाह, अल्लाह से डर जा, ये तेरे लिए हलाल नहीं है हराम है, अल्लाह से डर जा, अल्लाह की हदों को मत तोड़। अल्लाह उस वक्त देखने वाला कोई नहीं था, मैं था और ये थी, एक तेरा खौफ और तेरा डर, मैं उसको उसी हाल में छोड़ के उठ गया। अल्लाह ये अमल अगर तेरी रजा के लिए तो इस पत्थर को हटा दे, वो पत्थर थोड़ा सा और हट गया,
तीसरा कहता है अल्लाह मैंने मजदूरी के लिए किसी मजदूर को बुलाया, उसकी मेहनत मैं उसको देने लगा, वो समझा कि ये मेहनत थोड़ी है, मेरा हक नहीं मुझे मिला, वो छोड़ के चला गया, नाराज होके चला गया। हमारे जैसा होता कहता चंगी गल है, 50 रियाल ही बचे ना, जान छुटी, दो टाइम दी रोटी बची। लेकिन ये अल्लाह का डर रखने वाले, अल्लाह हमारे दिल में भी अपना डर पैदा फरमा दे, अल्लाह हमारे दिल में अपना खौफ पैदा फरमा दे, अल्लाह हमारा हाथ हराम की तरफ बढ़ते हुए रुक जाए, कभी ना बढ़े। कहा है अल्लाह मैंने उसकी उस मेहनत को कारोबार में लगा दिया, तिजारत में लगा दी, उसकी बकरियां फैल गई, बढ़ गई, मवेशी बढ़ गए, मैंने उसके मवेशियों को संभालने के लिए चरवाहे भी रख लिए। एक दिन उसको फिर याद आई, वो आ गया, कहने लगा जो मेरी मजदूरी थी मुझे दे दो। मैंने कहा ये सारा माल मवेशी तेरा है, ये चरवाहे भी तेरे हैं, ले जा। वो कहने लगा मुझसे मजाक ना करो, मेरे तो वो थोड़े से पैसे थे, वो दे दो। कहा अल्लाह के बंदे मैं मजाक नहीं कर रहा, वो तेरा माल था, मेरे कारोबार में लगाया, अल्लाह ने इतना नफा दिया है, ये जितने मवेशी है तेरे, चरवाहे जितने हैं तेरे, ले जा। ऐ अल्लाह मैंने ना दुनिया में बल्ले बल्ले करवाने के लिए ये काम किया, ना किसी को बताया, खास तेरी रजा के लिए किया। ऐ अल्लाह अगर तू राजी है इस पे, हमें माफ कर दे, हमें निजात दे दे। इस तीसरे ने दुआ की, अल्लाह ने उस पत्थर को हटा दिया। इस हदीस से साबित क्या हुआ कि इंसान से गुनाह हो जाए, इंसान से गलती हो जाए, वो फौरन अल्लाह के दरबार में माफी मांगे, अल्लाह से सवाल करे। अल्लाह के दर का सवाली कभी खाली नहीं रहता, अल्लाह के दर का मंगता कभी भूखा नहीं रहता, अल्लाह के दर का भकारी वो जब भी रब से मांगता है रब उसको अता करता है, इस जहान में भी देता है, अगले जहान में भी देता है। आखिरी बात कह के बात खत्म करता हूं। सही बुखारी के अंदर यह रिवायत मौजूद है, एक शख्स ने 99 कत्ल किए। सैयदना अबू सईद रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, मैं तुमसे सिर्फ वही बात करता हूं जो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी, मेरे कानों ने सुनी, मेरे दिल ने उसको याद रखा। एक शख्स ने 99 कत्ल किए, अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसको अपने इस अमल पर निदामत हुई, उसने रूए जमीन पे सबसे बड़े आलिम के बारे में सवाल किया, उसे बताया गया वो फला राहिब, वो उसके पास गया, उससे कहने लगा कि मैंने 99 बंदे मारे, क्या मेरे लिए माफी है? कहने लगा 99 बंदे मारने के बाद अब तुझे माफी का ख्याल आया? 99 बंदे, एक बंदा मारो तो पूरी इंसानियत को मारने के बराबर है, और तूने तो 99 मारे। उसने कहा कोई गल नहीं, जो मेरी माफी नहीं हो सकती तू क्यों लगा फिरना। तलवार निकाली, उसको भी मार के सेंचुरी पूरी कर दी। लेकिन फिर उसे ख्याल आया, फिर रूए जमीन के सबसे बड़े आलिम के बारे में सवाल किया, किसी ने बताया, वो उसके पास गए और कहने लगा 100 बंदे मारे, मेरे लिए कोई माफी है? वो जवाब में कहते हैं तुझे माफी से कौन रोक सकता है, तेरी तौबा और तेरे दरमियान क्या रुकावट है, तू अल्लाह से माफी मांग, शर्त यह है इस गुनाहों वाली बस्ती को छोड़ दे, नेक लोगों की बस्ती में चला जा। वो गुनाहों वाली बस्ती को छोड़ता है, नेक बस्ती की तरफ रवाना होता है, आसमान से फरिश्ते उतर आते हैं, इसकी मौत का पैगाम आ जाता है, और जन्नती फरिश्ते कहते हैं हमारा है, जहन्नमी कहते हैं हमारा है। जन्नती कहते हैं तौबा करने के लिए निकला है, नेक बस्ती में जाने के लिए, अल्लाह की इबादत के लिए, माफियों के लिए निकला है। जहन्नमी फरिश्ते जो उस पार्टी के लिए खास है, वो कहते हैं भले निकला है, बंदे तो 100 मारे हैं इसने, ये हमारा है। वो कहते हैं हमारा है। अल्लाह ने एक फरिश्ते को भेजा, दोनों गिरोहों ने अपना फैसला उसके सामने रखा, अपना मुकदमा उसके सामने रखा, ये करके चला, ये करके चला।
उसने फैसला किया पैमाइश कर लो, नेक बस्ती अगर नजदीक है तो जन्नती फरिश्ते ले जाएं, और अगर नेक बस्ती नजदीक नहीं, गुनाहों वाली बस्ती नजदीक है तो जहन्नम वाले फरिश्ते ले जाएं। जब इस बंदे को पता लगा कि मेरी मौत का वक्त आ गया, ये गिरते गिरते हुए भी घिसट के नेक बस्ती की तरफ सीने के बल खिसक के आगे हुआ। अल्लाह को अपने बंदे पर रहम आया, जो बस्ती गुनाहों वाली थी मालिक ने उसको दूर कर दिया, जो नेकी वाली थी उसको करीब कर दिया। फरिश्ते उठाकर इसको अपनी जन्नतों में, अल्लाह की जन्नतों में ले गए। तो लोगों, इन लोगों की तरह अपनी सीरत बनाओ, अगर गलती हो जाए, गुनाह हो जाए, और गुनाह से बच कौन सकता है, गुनाह से बच कौन सकता है। हमारा तो बाल बाल गुनाहों में जकड़ा हुआ, बाल बाल खताओं में जकड़ा हुआ, लेकिन इन गुनाहों को अपनी आदत ना बनाइए। गुनाह पर निदामत, शर्मिंदगी, अल्लाह से हया, और फिर अल्लाह से माफियों के सवाल कीजिए। अल्लाह हमें उन नेक लोगों में शामिल फरमाए जो गुनाहों पर अल्लाह से माफी मांगते हैं, और अल्लाह हमारे साथ भी वही सलूक करे कि हमारी जिंदगी की खताओं को माफ फरमा दे। اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد खुश नसीब है वो इंसान जिसे अपनी गलती पर निदामत हो, जो अपनी खता पर इसरार न करे बल्कि मालिक के दरवाजे के सामने झुक जाए, अल्लाह के सामने अपनी खता का एतराफ़ करे, उससे माफ़ी मांगे, क्योंकि मालिक वो रहमान और रहीम ज़ात है जो गुनाहगारों के गुनाहों को माफ़ कर देती है। कुछ खुश नसीबों का तذکرہ हमने सबका दरस में किया था, जिनसे खता हुई और फिर उन्होंने अल्लाह के दरबार में सच्ची तौबा करके अपने रब को राज़ी कर लिया। इसी सिलसिले को आगे चलाते हैं। सैयदना काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु वर्दा फरमाते हैं कि जितने भी गजवात हुए सिवाय बदर और तबूक के मैं किसी गजवे से पीछे न रहा, हर गजवे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथी, आपके दिफा में लड़ने वाला, आपका साथ निभाने वाला। लेकिन जब तबूक का मौका आया, इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम जंग के सफर पे निकलते हुए अपनी मंजिल किसी को बताया नहीं करते थे जंगी असूलों के मुताबिक, लेकिन ये तबूक का सफर, सफर भी तवील, गर्मी भी शदीद, इसलिए आप अलैहि सलातु वस्सलाम ने अपने सहाबा को बयान कर दिया कि हमारी मंजिल तबूक है, रास्ते के लिए सामान तैयार कर लो, सवारी तैयार कर लो, सफर शदीद है, सहूबतें बहुत ज्यादा है। इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम अपने सहाबा को लेकर जुमेरात के दिन कूच फरमाते हैं। सैयदना काब कहते हैं कि इतना खुशहाल मैं कभी न था जितना इन अय्याम में था, और मैं खुश था कि मेरे पास सवारी के लिए दो जानवर हैं। मैंने कहा कोई बात नहीं, कल को जाऊंगा और सामान खरीद के फिर अपने सफर को शुरू कर दूंगा। लेकिन दिन पे दिन गुजरते गए और मैं उस गुनाह के अंदर मुब्तला हो गया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पीछे रह गया। मैं मदीने के बाजारों में चलता, मुझे मुनाफिकीन के अलावा कोई नजर ना आते। इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम तबूक में पहुंच गए और वहां पहुंचकर पूछते हैं काब बिन मालिक को क्या हुआ। तो मेरी कौम के एक शख्स ने कहा कि काब, अल्लाह के रसूल उसकी दोनों चादरें और फखर से दाएं बाएं देखने में,
उसको गरूर में मुबतला कर दिया और वो पीछे रह गया। सैयदना मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा कहने लगे, तुमने बुरी बात की है ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की कसम हमने उनमें सिवाय खैर के कुछ नहीं देखा। इमाम अल-अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम वापस तशरीफ लाते हैं, पीछे रह जाने वाले इमाम अल-अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम के पास पहुंच के अपने बहाने उधर पेश करते हैं, आपसे माफी का सवाल करते हैं, आपके सामने मुनाफिकीन झूठ बोलते हैं, आप उनके जाहिरी जुमलों को ले लेते हैं, बातिन को अल्लाह के हवाले करते हैं और उनके लिए दुआ कर देते हैं। सैयदना काब कहते हैं, मैं भी गया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठ गया, आपने मुस्कुराते हुए मुझे देखा, ऐसी मुस्कुराहट जिसमें नाराजगी छलक रही थी। आपने कहा, तुझे क्या हुआ, क्या तूने सवारी नहीं खरीदनी थी, क्या तू सफर के लिए तैयार नहीं था? कहने लगे, हाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने सवारी भी खरीद ली थी, सवारी मेरे पास थी, सफर के लिए मैं तैयार था। ए अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम, अगर मैं आपके अलावा किसी और के सामने बैठता, मैं भी उसको बहाने सुना देता, अपने पास से बातें बना लेता, लेकिन मैं जानता हूं ए अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम, मैं आपके सामने झूठ नहीं बोल सकता, और अगर झूठ बोलूंगा तो अल्लाह आपको वही करके बता देगा। इतना खुशहाल मैं कभी नहीं था जितना मैं इस मौके पर था। इमाम अल-अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इसने सच्ची बात की है, उठ जाओ यहां तक कि अल्लाह तुम्हारे बारे में कोई हुक्म नाजिल करे। फरमाते हैं, मैं उठता हूं, मेरी कौम के लोग मुझे मलामत करते हैं और कहते हैं, तूने कोई बहाना क्यों नहीं किया, तूने कोई उधर क्यों नहीं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया, जैसे और लोग उधर पेश करके चले गए, तू भी उधर पेश कर देता और फिर अल्लाह से सच्चे दिल से माफी मांगता, अल्लाह तेरे गुनाहों को माफ कर देता। कहा, मेरे दिल में भी ये बात आई कि मैं वापस जाऊं, कोई बहाना तलाश लूं, कोई बात कर दूं। मैंने पूछा, क्या जिस तरह का बयान मैंने दिया है, क्या किसी और ने भी ये बयान दिया? कहा, हाँ, तेरे अलावा दो और हैं, हिलाल बिन उमैया और मुरारा बिन रबी, इन दोनों ने भी यही बात की है जो तूने की। तो कहा, उन दोनों का नाम सुर के मैं अपने मौकफ पे डट गया, ये दोनों बदरी सहाबी थे। मैंने कहा, अल्लाह की कसम मैं अपने बयान को नहीं बदलूंगा। इमाम अल-अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम ने हम तीनों के साथ लोगों को मना कर दिया, कोई इनसे कलाम न करे, हम बाजारों में जाते कोई हमारे सलाम का जवाब ना देता, हमसे बात ना करता, जमीन खुली होने के बावजूद हमारे लिए तंग हो गई। मैं मस्जिद में जाता, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम कहता और फिर तवज्जो करता आपके मुबारक चेहरे की तरफ कि आपने दिल ही दिल में जवाब दिया है या नहीं। मैं नमाज पढ़ता, जब नमाज पढ़ता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी तरफ देखते, और जब नमाज के बाद मैं इमाम अल-अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम के मुबारक चेहरे की तरफ देखता तो इमाम अल-अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम अपने चेहरों और नजर को फेर लेते। मेरे दोनों साथी रोते, मैं भी रोता, लेकिन मैं उनसे ज्यादा बहादुर था। मैं लोगों से मिलता, बाजारों में जाता, मस्जिद में आता, नबी को सलाम कहता, आपके साथ नमाजें पढ़ता। ये आजमाइश तो चल ही रही थी कि एक दिन बाजार के अंदर एक इंसान मेरे नाम का सवाल करता हुआ पूछता है, काब को कौन जानता है, उससे मेरी मुलाकात कौन करवाएगा? लोगों ने कहा, वो है, वो मेरे पास आता है और एक ईसाई बादशाह का खत मेरे हवाले करता है। जिस ईसाई बादशाह ने लिखा कि तुम तो अपने कौम के बड़े अच्छे इंसान, बड़े इज्जतदार, बड़े बहादुर, तुम्हारे नबी ने तुम्हारे साथ जफा की है, आओ हमारे पास आ जाओ, हम इज्जत भी देंगे, मकाम भी देंगे, दौलत भी देंगे। मैंने कहा, अस्तग़फिरुल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से एक और आजमाइश, ये मेरे ईमान के ऊपर हमला करना चाहता है, ये एक और आजमाइश है। मैंने उसके खत को लिया और जलती हुई आग के अंदर फेंक दिया। इमाम अल-अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम ने अपने सहाबा को मना कर दिया था, कोई हमसे कलाम करने वाला नहीं था। कहा, एक दिन मैं अबू कतादा, जो मेरे चचेरे भाई भी हैं, उनके बाग में जाता हूं, दीवार फलांग के बाग में दाखिल होता हूं और उससे कहता हूं, मैं तुझे अल्लाह की कसम देकर पूछता हूं, क्या तू नहीं जानता मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूं, मैं रसूलुल्लाह से मोहब्बत करता हूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहा, मेरा भाई खामोश रहा। मैंने फिर पूछा, वो फिर खामोश रहा।
मैंने फिर कहा मैं तुझे अल्लाह का नाम देकर पूछता हूं, मेरे सवाल का जवाब दो, क्या तू नहीं जानता मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूं, रसूलुल्लाह से मोहब्बत करता हूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मेरे उस भाई ने क्या कहा कि अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। उसकी इस बात की तस्दीक नहीं की बल्कि कहा अल्लाह उसका रसूल बेहतर जानता है। कहा ये मेरा बड़ा प्यारा भाई, बड़ा करीबी दोस्त था, इसके जवाब को सुनकर मैं रोते हुए बाग से बाहर निकल आया। जिस दिन से अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने बाकी सहाबा को हमसे कलाम करने से मना किया, ये 50वीं रात थी, मैंने छत पर फजर की नमाज अदा की और मैं छत पर ही बैठ गया, अपने अल्लाह से माफी मांग रहा हूं, अल्लाह के सामने रो रहा हूं, अपने गुनाह का इकरार कर रहा हूं, अल्लाह से माफी का सवाल कर रहा हूं। और कैफियत यह है, अल्लाह की जमीन बड़ी वसी है लेकिन मेरे लिए तंग हो गई, ना कोई मुझसे कलाम करने वाला है ना कोई मुझसे बात करने वाला। बल्कि इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम ने यहां तक पैगाम भेजा कि अपनी बीवियों को अपने आप से अलग कर दो। तो मैंने कहा अल्लाह के नबी क्या अपनी बीवी को तलाक दे दूं? पैगाम लाने वाले ने कहा नहीं, तलाक देने का हुक्म नहीं लेकिन अपने बिस्तरों से अलग कर दो, अपने आप से जुदा कर दो। मैं अपने घर की छत पे 50वां दिन है, 50वीं रात थी, फजर की नमाज पढ़ के मैं अपने घर की छत पे बैठ गया। अचानक एक पहाड़ी के ऊपर एक शख्स ने खड़े होकर आवाज लगाई, कहा तुझे मुबारक हो। अभी मैंने सिर्फ इतना ही सुना था, मैं फौरन सजदे के अंदर गिर गया और मुझे यकीन हो गया अल्लाह ने मेरी तौबा को कबूल करके माफ कर दिया है। पैगाम लाने वाला लाया, मैंने जो अपने कपड़े पहने हुए थे वो कपड़े उसको इनाम के तौर पे, हदीये के तौर पे दे दिए और दूसरे कपड़े पहनकर मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा। आपका चेहरा फूल की तरह खिला हुआ, मुस्कुराता हुआ प्यारा मुखड़ा, कहने लगे कब तुझे ऐसे दिन की मुबारक हो, ऐसे दिन की तुझे खुशखबरी हो जो उन तमाम दिनों से बेहतर था तेरी जिंदगी के जो गुजार चुका है, जब से तेरी मां ने तुझे जन्म दिया है ऐसा दिन तेरे ऊपर नहीं आया जैसा दिन आज आया है, अल्लाह ने तेरे गुनाह को माफ कर दिया है। फिर इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम कुरान हकीम की आयत की तलावत फरमाते हैं, लकद ताबल्लाहु अलन नबी वल मुहाजिरिन वल अंसार الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم انه بهم رؤوف رحيم। यकीन अल्लाह ने नबी और उन मुहाजरीन और अंसार पर मेहरबानी की जिन्होंने तंगी की घड़ी के अंदर आपकी पैरवी की। यह तबूक का सफर तंगी का सफर था, इतनी शिद्दत इतनी तंगी, हदीस में यहां तक आता है सहाबा अगर किसी ऊंट को ज़िबह करते तो उसके गोबर को भी निचोड़ के उसके पानी को इस्तेमाल कर लिया करते थे, तंगी की यह कैफियत। एक एक खजूर चूसते रहे, उसकी गुठली को चूसते रहे, सारा सारा दिन गुजर जाता, पानी की शिद्दत और किल्लत। लेकिन सहाबा अल्लाह उनसे राजी हो, अल्लाह उनकी कब्रों को जन्नत के बाग बनाए, अल्लाह हमें उनकी मोहब्बत अता फरमाए, उनके नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमाए, उनके दुश्मनों से दुश्मनी करने की तौफीक अता फरमाए और उनके प्यारों से प्यार करने की तौफीक अता फरमाए। इन हालात के अंदर भी इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम के सहाबा ने अपने नबी को नहीं छोड़ा बल्कि आपके साथ रहे। बाद इसके दिन में से गिरोह के दिल बहक जाने को थे, फिर अल्लाह ने इन पर मेहरबानी फरमाई, बेशक वो इन पर बहुत शफकत करने वाला निहायत रहम करने वाला है। दूसरे मकाम पे गौर कीजिए, वाला सलासत الذين خلفوا حتى اذا ضاقت عليهم الارض بما رحبت وضاقت عليهم انفسهم وظنوا ان لا ملجأ من الله الا اليه ثم تاب عليهم ليتوبوا ان الله هو التواب الرحيم। और इन तीन अफराद पर भी अल्लाह ने मेहरबानी फरमाई जिन्हें हुक्म इलाही के इंतजार में छोड़ दिया गया था, यहां तक कि जमीन अपनी तमाम मुसीबतों के बावजूद उन पर तंग हो गई थी, इनकी जानें भी इन पर तंग हो गई और उन्होंने यह समझा कि अल्लाह के गजब से खुद उसके सिवा इनके लिए कोई जाए पना नहीं है। फिर अल्लाह ने इन पर मेहरबानी की ताकि वो तौबा कबूल करे,
बेशक अल्लाह ज्यादा तौबा कबूल करने वाला है। इंसान से गुनाह हो जाना, यह किस्सा मुझे और आपको सबक क्या देता है? इंसान से अगर गुनाह हो जाए वो अपने रब के दरवाजे को ना छोड़े, वो अपने रब से ना उम्मीद ना हो, वो अपने रब से ताल्लुक को कमजोर ना करे, बल्कि जितनी बड़ी गलती हुई है उतना ज्यादा अल्लाह के दरवाजे पर इसरार करे, आंसू बहाए, माफी मांगे, अपने अल्लाह को राजी करे, और अल्लाह अपने बंदों से मोहब्बत करने वाला उनको माफ कर देता है। इन्हीं सहाबा में से अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह अन्हु वर्दा इन लोगों में से थे जो ग़ज़वा तबूक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पीछे रह गए। उन्होंने इस गुनाह की वजह से अपने आप को एक सतून से बांध लिया और कहा, अल्लाह की कसम ना कुछ खाऊंगा ना कुछ पीऊंगा, ना कुछ खाऊंगा और ना कुछ पीऊंगा, यहां तक के या तो मर जाऊं या अल्लाह मेरी तौबा को कबूल करके मुझे माफ कर दे। अपने आप को आए सतून से, मस्जिद के सतून से बांध लिया। उनकी बेटी आती कमाए हाजत के वक्त उन्हें खोल देती, उससे फारिग होकर वो फिर अपने आप को सतून से बांध लेते। यहां तक कि एक रिवायत के अंदर है कि उनकी बसारत और समाअत भी खत्म हो गई, देखना और सुनना भी खत्म हो गया और वो बेहोश हो गए। उन पे कश्ती तारी हुई, 7 दिन गुजर गए, ना उन्होंने कुछ खाया ना कुछ पिया, अपने आप को सतून से बांधे रखा कि जब तक अल्लाह मुझे माफ नहीं करेगा उस वक्त तक मैं ना कुछ खाऊंगा ना पीऊंगा। 7 दिन गुजर गए बगैर खाए पिए, उन पे कश्ती तारी हुई, बेहोश हो गए, तो फिर अल्लाह ने उनकी तौबा को कबूल कर लिया और उन्हें माफ कर दिया। वो कहने लगी, अल्लाह की कसम मैं अपने आप को अपने हाथ से नहीं खोलूंगा, उस वक्त तक सतून से बंधा रहूंगा जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुबारक हाथों से मुझे आजाद ना करें। अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम तशरीफ लाए और अपने हाथ से उनको खोला तो कहने लगे, अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम, मेरी तौबा का एक हिस्सा यह भी था, तौबा के अंदर एक ये बात शामिल थी, अगर अल्लाह ने मुझे माफ कर दिया तो जिस घर में मैं रहता था, जिसमें रहकर मुझसे ये गुनाह हुआ, वो घर और अपना सारा माल मैं अल्लाह के नाम पे सदका कर दूंगा, ना वो घर अपने पास रखूंगा ना वो माल अपने पास रखूंगा। तो इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया, नहीं, अपने माल का एक तिहाई तुम्हारे लिए सदका करना काफी है। कुरान हकीम की ये आयत सुनिए जो इन्हीं सहाबा के बारे में سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنه كما قال نازل هو واخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا واخر سيئا عسى الله ان يتوب عليهم ان الله غفور رحيم। ابن عباس رضي الله عنهما इस आयत की तफसीर बयान करते हुए कहते हैं कि इस ये आयत इन्हीं के बारे में नाजिल हुई, और कुछ दीगर लोग हैं जिन्होंने अपने गुनाहों का एतराफ किया, इकरार किया, उन्होंने मिला जुला अमल किया, एक अच्छा अमल और दूसरा बुरा, उम्मीद है अल्लाह इनकी तौबा कबूल फरमाए, यकीनन अल्लाह बहुत बख्शने वाला निहायत रहम करने वाला है। सैयदना अनस रज़ी अल्लाह अन्हु वर्दा फरमाते हैं कि जब हमने मक्का फतह किया, मक्का फतह करने के बाद ग़ज़वा हुनैन के लिए रवाना हुए, मुसलमानों की अक्सरियत तादाद ज्यादा, काफिरों से टाकरा हुआ, मुशरिकीन ने बड़ी महारत से अपनी सफों को तरतीब दिया, अपने तीर अंदाज बिठाए, अभी जंग शुरू हुए थोड़ी ही देर हुई थी कि मुसलमानों का लश्कर मुंतशिर हो गया, बिखर गया। इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम ने अपने अस्हाब को आवाजें दी और खुद पेशकदमी की कुफार की तरफ, ऐ गिरोहे मुहाजरीन, ऐ जमात अंसार, इमामुल अंबिया की जब आवाज गूंगी तो तमाम सहाबा आपकी आवाज पर लबैक कहते हुए दौड़े, है अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम, हम हाजिर हैं। आपने फिर पेशकदमी की और जो ही कुफार से दोबारा टाकरा हुआ और थोड़ी ही देर के अंदर उनको शिकस्त हो गई। इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम एक शख्स को 100-100 ऊंट और बकरियां अता कर दी। अंसारियों को ने जब ये मंजर देखा, उनमें से किसी कहने वाले ने कहा कि इन लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जंगें की हैं और आज जब गनीमत का माल मिला तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं लोगों को माल दे दिया और हमने आपके खिलाफ कोई जंग नहीं की,
بلکہ آپ کی مدد کی اور آپ کا ساتھ دیا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کچھ نہیں دیا. اور ان لوگوں کو ایک ایک آدمی کو سو سو اونٹ اور بکری دی, یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ گئی. آپ نے انصاریوں کو اکٹھا کیا اور کہا یہ بات جو مجھے پہنچی ہے کیا ہے؟ انصاری صحابہ نے کہا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کو کیا خبر پہنچی؟ آپ نے فرمایا کیا تم اس بات سے خوش نہیں ہو لوگ اپنے گھروں میں اونٹ اور بکریاں اور جانور لے کر جائیں, تم اپنے گھروں میں محمد الرسول اللہ کو لے کر جاؤ صلی اللہ علیہ وسلم. انصاری کہنے لگے اللہ کی قسم اے ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام, ہم تو اس بات پہ راضی ہیں کہ لوگ اپنے گھروں میں مال لے کر جائیں, وہ اپنے گھروں کو مال سے مزین کرے اور ہم اپنے گھروں کو محمد رسول اللہ سے مزین کرے صلی اللہ علیہ وسلم, ہم اپنے نبی کو اپنے گھر لے کر جائیں. آپ نے فرمایا اگر لوگ ایک راستے پہ چلے انصار دوسرے راستے پہ چلے تو میں اس راستے کا انتخاب کروں گا جس راستے پہ انصار چلے ہوں گے. اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ آپ نے انصاریوں سے پوچھا کہ جب میں تمہارے پاس آیا کیا تم گمراہ نہیں تھے اور میرے آنے سے اللہ نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں. کہا آپ نے پھر فرمایا کیا تم فقیر نہیں تھے اور میرے آنے پر اللہ نے تمہیں دولت سے نوازا؟ انصاری کہنے لگے کیوں نہیں. آپ نے فرمایا کیا تم میرے آنے سے پہلے ایک دوسرے کے دشمن نہیں تھے اور میرے آنے پہ اللہ نے تمہارے اندر پیار اور محبت کو پیدا فرمایا؟ انصاریوں نے کہا کیوں نہیں. آپ نے فرمایا اگر تم کہنا چاہو تو یوں کہہ سکتے ہو, اور اگر تم کہو تو سچ ہی کہو گے کہ اے اللہ کے نبی کیا آپ بے گھر ہو کر ہمارے پاس نہیں آئے تھے اور ہم نے آپ کو ٹھکانہ دیا تھا؟ اگر تم جواب میں یہ کہو اے اللہ کے نبی آپ بے گھر ہو کے ہمارے پاس آئے اور ہم نے آپ کو ٹھکانہ دیا تو ٹھیک کہو گے. انصاری کہنے لگے اللہ اور اس کا رسول بہتر امن عطا کرنے والا ہے. آپ نے فرمایا اگر تم چاہو تو یہ کہہ سکتے ہو کہ آپ بے یار و مددگار آئے تھے اور ہم نے آپ کی مدد کی, اور اگر تم یہ کہنا چاہو تو کہہ سکتے ہو جب آپ تشریف لائے تو تندست سے ہم نے آپ کی غمخاری کی. انصاری کہنے لگے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر امن عطا کرنے والے. آپ نے فرمایا اے انصار کی جماعت کیا تم اس بات سے خوش نہیں ہو لوگ اپنے گھروں میں بکریے اور اونٹ لے جائیں اور تم اپنے گھروں میں اللہ کا رسول لے جاؤ صلی اللہ علیہ وسلم؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں اے اللہ کے حبیب, ہم صحابی ہیں. آپ نے فرمایا لوگ اگر ایک وادی میں چلے انصار دوسری وادی میں چلے تو میں انصار کی وادی میں چلوں گا, اور اگر ہجرت نہ ہوتی تو میں بھی انصار ہی میں سے ایک شخص ہوتا, اگر ہجرت نہ ہوتی میں بھی تم میں سے ایک شخص ہوتا. لوگ باقی انصار کے علاوہ باقی لوگ اوپر والا کپڑا ہے اور انصار میرا وہ کپڑا ہے جو جسم کے ساتھ بالوں کے ساتھ لگا ہوا ہوتا ہے. انصاریوں کے علاوہ جو لوگ ہیں وہ میرا اوپر والا لباس ہے اور انصاری میرے جسم کے اندر والا لباس ہے جو میرے جسم کے ساتھ لگا ہوا. انصاری خوش ہو گئے اور کہا اللہ کے نبی ہم راضی ہیں اس بات پر, ہم خوش ہیں اس بات پر. اگر ان میں سے کسی نے یہ جملے کہے تو پھر فوراً اللہ کی طرف رجوع کیا اور اس بات پہ راضی ہوئے جو بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کی. عبداللہ بن مرزوق ان کی توبہ کا واقعہ سنیے. کہتے ایک دن محفل جمی ہوئی, لہو لعب کی محفل, اس میں اس طرح غرق ہوئے ہوئے ظہر کی نماز بھی نکل گئی, عصر کی نماز بھی نکل گئی, مغرب کی نماز بھی نکل گئی. ان کی چہیتی باندھی نے ان کو یاد کروایا کہ نماز کا وقت ہے, اور جب عشاء کی نماز کا وقت آیا تو اس باندھی نے آگ کا ایک انگارہ اٹھا کے ان کے پاؤں پہ رکھ دیا جس سے انہیں شدید تکلیف ہوئی. کہنے لگے تو نے یہ کیا کیا؟ وہ کہنے لگی یہ تو دنیا کی آگ ہے جس کے انگارے کو آپ برداشت نہیں کر سکے, حشر کی آگ کو کیسے برداشت کرو گے؟ ظہر عصر مغرب عشاء کا وقت آ گیا, آپ نے کوئی نماز نہیں پڑھی. یہ بات سننی تھی, یہ جملے دل میں ایسے اترے, اللہ کا ایسا ڈر دل میں بیٹھا, ساری لوڈیوں کو آزاد کر دیا, غلاموں کو آزاد کر دیا اور اپنے سارے مال کو اللہ کے لیے صدقہ کر دیا. ایک دن امام سفیان بن عینہ اور فضیل بن عیاض رحمہ اللہ ان کے پاس آئے
ان کی حالت, کہاں مال کی وہ کیفیت, کہاں دنیا کی وہ فروانی, اور اب کا منظر کیا تھا, ایک اینٹ کو اپنے سر کے نیچے رکھے ہوئے اس کا تکیہ بنا کر لیٹے ہوئے سوئے ہوئے, اینٹ کے اینٹ کا تکیہ بنا کر, کوئی بستر نہیں, کوئی کچھ نہیں, زمین پہ تکیے کی جگہ پہ اینٹ رکھی ہوئی. امام سفیان کہتے ہیں کہ جب اللہ کا کوئی بندہ اللہ کے لیے کسی گناہ کو چھوڑتا ہے, اللہ کے لیے کسی چیز کو ترک کرتا ہے, اللہ اس کا نعم البدل ضرور عطا کرتا ہے. یہ یاد رکھیے, اللہ اپنے بندوں کو ضائع نہیں کرتا. اگر کوئی بندہ بینک کی نوکری پہ ہے اور اللہ کی رضا کے لیے وہ سود والے بینک سے اپنا معاملہ ختم کر لیتا ہے, بظاہر نظر آئے گا کہ ہر مہینے 50,000-60,000 روپے آتے تھے, اب وہ بند ہو گئے, لیکن اللہ ایسے بندے کو کبھی ضائع نہیں کرے گا, اسے وہاں سے رزق دے گا جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوگا. اللہ کے لیے اگر کوئی چیز چھوڑی جائے, اللہ کے لیے اگر کوئی معاشرہ کیا جائے, اللہ اس کا نعم البدل عطا کرتا ہے. تو کہتے ہیں آپ نے دنیا کی لذتوں کو اور سارے دنیا کو چھوڑ دیا, ترک دنیا سے اللہ نے آپ کو کیا دیا, آپ کو کیا ملا وہ بتائیے. کہا مجھے اللہ نے ترک دنیا سے یہ دیا کہ میں جس حال میں ہوں, پہلے کس حال میں تھا, ریشم کے بستر, غلام, لونڈیے, باندیے, محفلیں, قصر, محلات, دنیا, اور اب میں کس حال میں ہوں, مٹی پہ لیٹا ہوں, اینٹ میرا تکیہ ہے. اللہ نے مجھے یہ دیا کہ اس زندگی پر میرے دل کو راضی کر دیا, میرے دل میں اس سابقہ زندگی کا تصور بھی نہیں آتا. اور یہ بہت بڑی اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ بندے کو شکر کا یہ مقام عطا کر دے. ایک بادشاہ کے بارے میں ذکر آتا ہے کہ وہ کھانا کھانے سے پہلے کسی مہمان کو اپنے ساتھ دسترخوان پہ ضرور بٹھایا کرتا تھا, اس کے بغیر نہیں کھانا کھاتا تھا. اب یہ سفر پہ ہے, اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے کوئی مہمان ڈھونڈ کے لاؤ, کوئی آدمی ڈھونڈ کے لاؤ جو میرے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھائے. کہا بادشاہ سلامت, جنگل میں کہاں سے ڈھونڈ کے لاؤ, کو دیکھو کوئی نہ کوئی ملے گا. اب اس کے ڈھونڈنے والے نکلتے ہیں تو ایک بکریوں کے چرواہے کو دیکھتے ہیں جو ایک درخت کے نیچے اینٹ کا تکیہ بنا کے سو رہا. اسے کہتے ہیں اٹھو تجھے بادشاہ سلامت بلا رہے. کہا میرا بادشاہ نال کی لینا دینا, میں چار بکریاں رکھی ہیں, بادشاہ کون میں کون. کہا نہیں اٹھو. وہ نہ مانا تو اس کو زبردستی گرفتار کر کے اٹھا کے لے آئے. بادشاہ نے کہا یہ تو میرا مہمان ہے, تم نے اس کی یہ عزت کی. کہا بادشاہ صاحب یہ آ نہیں رہا تھا, تم اس کو اس لیے زبردستی لے کر آئے. کہا کھول دو اس کو, آرام سے بٹھاؤ. کہنے لگی آؤ بیٹھو آج ہمارے دسترخوان پہ کھانا کھاؤ. انہوں نے کہا اپنا دسترخوان سنبھال کے رکھ, میں اس کا مہمان ہوں جو تجھ سے کروڑ گنا زیادہ افضل ہے, اعلیٰ ہے. اس نے تلوار نکالی. کہا میں مجھ سے کروڑ گنا. کہنا تلوار سنبھال کے رکھ, میں روزے دار ہوں, اپنے اللہ کا مہمان ہوں, میں روزے دار ہوں اور اپنے اللہ کا مہمان ہوں, مجھے تیرے دسترخوان اور کھانے کی ضرورت نہیں ہے. اس نے کہا اچھا چل ٹھیک ہے, آ گیا ہے تو بیٹھ جائیے, بتا تو جنگل کے اندر گرمی کے اندر درخت کے نیچے اینٹ کے اوپر سویا ہوا, چند بکری ہے تیرے پاس, تجھے یہ زندگی کیسی لگتی ہے, تیری زندگی کیسے گزر رہی ہے. اس نے کہا کچھ میری آدھی زندگی تیرے جیسی ہے, یہ بادشاہ ہے اور یہ بکریوں کا چرواہا ہے. کہا آدھی زندگی تیرے جیسی ہے اور آدھی زندگی تیرے سے بھی اچھی ہے. اچھا آدھی میرے جیسی, آدھی مجھ سے بھی اچھی. کہاں. کہا جو میرے جیسی ہے وہ بیان کر. کہا جب میں سو جاتا ہوں تو بھی سو جاتا ہے, تو مخمل پہ سوتا ہے, میں کانٹوں پہ سوتا ہوں, لیکن سونے کے بعد نہ تجھے اپنی نیند کی کیفیت کا علم ہوتا ہے نہ مجھے علم ہوتا ہے, سونے کے بعد ہم دونوں برابر ہیں, یہ تو تجھ جیسی ہے. کہا جو مجھ سے اچھی ہے. کہا جب میں جاگتا ہوں مجھے چار بکریوں کی فکر ہوتی ہے, تجھے پوری بادشاہت کی ٹینشن ہوتی ہے, وہ زندگی میری تجھ سے بھی اچھی ہے. تو یہ بہت بڑی خوش نصیبی ہے, اللہ کسی کو اس کی زندگی میں شکر کی نعمت عطا فرماتا ہے. وگرنا اللہ رحم فرمائے, جو حسد کا دور چل رہا ہے, جس کے پاس سائیکل ہے, اگر اس کے کسی دوست نے موٹر سائیکل لے لی تو بیچار موٹر سائیکل اس نے لی ہے, ایک مہینے کے لیے نیند اس کی اڑ گئی, کتوں لے آیا موٹر سائیکل, دیکھنی پہنی میں
मेरे गोडे किस गए साइकिल चला चला के, मेरे तो बाद सऊदी अरब आया तो मोटरसाइकिल भी लै ले, इन्हें गड्डी भी ले ली। भाई उसने ली है, हलाल ली या हराम ली वो जवाब दे है। तू सड़ सड़ के आवें कोयला हण दे है। अपने से नीचे देखो, अल्लाह आपको शुक्र की नेमत अता फरमाएगा। शख्स के बारे में आता है कि उसके पास जूते नहीं थे और वो नंगे पांव जा रहा और रोता जा रहा, अल्लाह से मांगता, अल्लाह तेरा शुक्र है तूने पैर दिए लेकिन जूते भी तो दे दे, फलां के कैसे जूते, फलां के कैसे जूते, मेरे पास जूते ही नहीं। थोड़ी देर के बाद क्या देखता है, एक शख्स अपने पांव में लुढ़कता हुआ जा रहा है, उसके पांव नहीं थे। कहा अल्लाह तेरा शुक्र है पांव तो दिए हैं, जूतों की खैर। अगर साइकिल वाला पैदल को देखे, मोटरसाइकिल वाला साइकिल को देखे, नई गाड़ी वाला पुरानी वाले को देखे, अपने आप दिल में शुक्र के जज्बात आएंगे। और अगर अपने से ऊपर देखोगे, करण जो भी कुछ रहोगे नहीं लेकिन सड़ सड़ के अंदर ही अंदर खत्म हो जाओगे। उसने कहा अल्लाह ने इस दुनिया के तरक करने पर मुझे वो अजीब नेमत दी है। कहा मैं मखमल पे सोता था, रेशम पे सोता था, आज कैंट और ईंट का तकिया बनाकर सो रहा हूं, लेकिन इस जिंदगी पर भी अल्लाह ने मुझे शुक्र की तौफीक अता फरमा दी। मूसा बिन मोहम्मद बिन सुलेमान हाशमी, इनकी तौबा का वाकया सुनिए। ये अपने भाइयों में सबसे ज्यादा ऐश इशरत की जिंदगी गुजारने वाले, खाना पीना अच्छा, लिबास अच्छी, खुशबू, गुलाम लौंडिये बांडिये महल्लात, ये इनका शुगल, ये इनकी फिक्र, ये इनका गम। एक रात इनके महल के अंदर शराब और शबाब की महफिल जमी हुई, अचानक एक ऐसा नगमा इसके कान से टकराता है जिसका दर्द भी बड़ा अजीब है, जिसकी सोच भी बड़ी निराली है। ये वो नगमा नहीं जो उसके सामने तार बजाने वाले, साज बजाने वाले बजाते थे, ये किसी अजीब तरह की बातें हैं और अजीब तरह का नगमा है। अपने गुलामों से कहता है ढूंढो ये कौन गा रहा है और उसको फौरन मेरे पास लेकर आओ। इसके गुलाम ढूंढने के लिए निकलते हैं। करीब ही एक मस्जिद के अंदर एक नौजवान है जिसका जिस्म सूखा हुआ, जिसके ऊपर दो कुरानी चादरें हैं, जिसके होंठ सूख चुके हैं, जिसका रंग पीला हो चुका है, जिसके बाल खाक आलूद हैं, और वो मस्जिद के अंदर खड़ा हुआ अपने रब से बातें कर रहा और अपने रब के कलाम की तलावत कर रहा। और इतनी प्यारी आवाज कि वो आवाज जब मूसा हाशमी के कान में पड़ती है, वो मजबूर हो जाता है अपनी महफिल को छोड़कर इस नौजवान को अपने पास बुलाने के लिए। उसको लेकर आ जाते हैं। वो पूछता है ये कौन है? कहा यही वो नगमा गा रहा था तेरे महल के पास करीब ही एक मस्जिद के अंदर। उसे कहते हैं तू क्या पढ़ रहा था, क्या कह रहा था? वो कहने लगा मैं अपने रब का कलाम पढ़ रहा था। कहा मुझे भी सुना? तो उन्होंने सुनाना शुरू किया, इन्नल अबरार लफी नईम अलल अराइक यंजुरून तअरिफु फी वुजूहिहिम नज़रतन नईम। बेशक नेक लोग नेमत में होंगे, तख्तों पर बैठे हुए नजारे करेंगे, तुम इनके चेहरों की ताजगी से ही नेमत को महसूस कर लोगे, मालूम कर लोगे। يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك انه خالص سرب مهر شراب پلائی جائے گی جس کی مہر کستوری کی ہوگی وفی ذلك فليتنافس المتنافسون تو نعمتوں کے شائقین کو نعمت کی تلاش کا شوق رکھنے والوں کو چاہیے کہ اسی سے رغبت کرے اس نعمت کے لیے دوڑے اس نعمت کی تلاش میں لگے اس نعمت کی فکر کرے یہ دنیا کا آرام یہ دنیا کی آسائشیں یہ دنیا کے محلات تو یہی رہ جانے والے ہیں اور جنت کی یہ نعمتیں ہمیشہ کی نعمتیں ہیں وَمِزَاجُهُ مِن تسنیم عَيْنَي يَشْرَبُ بِهَا الْمُقَرَّبُونَ اس میں تسنیم کی آمیزش ہوگی وہ ایک چشمہ ہے جس میں سے اللہ کے مقرب لوگ پیئیں گے اے دنیا کی نعمتوں کی وجہ سے دھوکے میں مبتلا ہونے والے انسان جنت کی مجلس سے جنت کی محفلیں جنت کے لباس جنت کے قالین دنیا کے آرام کے سامان سے کہیں زیادہ پیارے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جنت میں ایک کوڑا رکھنے کی جگہ ایک کوڑا رکھنے کی جگہ دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے سب سے زیادہ قیمتی ہے جنت کی حور کا سر کا دوپٹہ پوری دنیا مل کے اس ایک دوپٹے کی قیمت نہیں بن سکتے
आज मुसलमान इस दुनिया के धोखे में कैसे पड़े हुए कि ना उन्हें अल्लाह याद रहा, ना कुरान याद रहा, ना फरमान मुस्तफ़ा याद रहा, न दीन इस्लाम से रग़बत याद रही। शैतान ने मईशत का ऐसा चक्कर चलाया, ये नहीं कि वो भूखे सोते हैं, नहीं, ये मुंह जो इंसान का ये भरता रही है, ये पेट इंसान का भरता रही है। इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सच फरमाया, अगर आदम के बेटे के पास एक कमरा सोने का भरा हुआ हो, वो उस पर राजी नहीं होगा, बड़े एक नाल दा एक होर होवे ना फिर गल बनदी है। एक कोठी खरीदने के बाद, मॉडल टाउन में एक तलाक लेने के बाद, ये तो हो गया ना बड़े बेटे के लिए, एक बेटा और है, अगर एक प्लाट और हो जाए ना, बुढ़ापा बड़ा ही अच्छा गुजरेगा। ये नहीं पता इन बेटों की, जब बेटियां आएंगी तेरे ना सलूक की करनगिया, उसका नहीं पता अभी। ये मुस्तकबिल संवारना है तो ये मुस्तकबिल है। जन्नत के बिस्तर का हाल सुनिए, बतौर इन इस्तबरक, जिनके अस्तर मोटे रेशम के होंगे। जन्नत की मजलिसों का हाल सुनिए, मुत्तकीन अला रफरफिन खुदरिन वअबकरिन हिसान, सबज कालीनों नफीस मसनदों पर तकिया लगाए बैठे होंगे। वहां से अल्लाह के दोस्त दो चश्मे देखेंगे, जो दो ऐसे बागों में से रवा दवा होंगे, फीहिमा मिन कुल्ली फाकिहतिन ज़ौजान, जिनमें सब मेवे दो दो किस्म के होंगे, ला मक्तूआतिन वला ममनूआ, जो ना कभी खत्म होंगे ना उनसे कोई रोकेगा, वफी ईशतिर राज़िया, अगर इस दुनिया में रहते हुए अपने गुनाहों पर माफी मान ली, अपने अल्लाह से रिश्ते जोड़ लिए, अपने अल्लाह से ताल्लुक बना लिए, अल्लाह के करीब हो गए, अल्लाह के प्यारे में शामिल हो गए, तो फिर इंसान कहां होगा? फी ईशत राज़िया, मन माने ऐश में होगा, फी जन्नत आलिया, बहिश्ते बरी में होगा, ला तस्माउ फीहा लाखिया, उसमें कोई झूठी लगब बात ना सुनेगा, फीहा आयनुन जारिया, उसमें एक चश्मा होगा, फीहा सुरुरुन मरफूआ, इसमें ऊंचे तख्त होंगे, वअकवाबुन मौदूआ, वनमारिकु मसफूफा, वसराबी मबसूसा, आप खोरे करीने से रखे हुए गांव तक ये कतार दर कतार लगे हुए, नफीस मसनदें बिछी हुई, और वो कैसे मकाम पर होंगे, कैसे ठिकाने पर होंगे, फी ज़िलालिन व उयून, सायों में और चश्मों में होंगे, उकुलुहा दाइम, उसका खाना उसके फल हमेशा हमेशा के लिए, व ज़िल्लुहा, फल भी हमेशा के लिए होंगे। हमारे दुनिया के दरख्तों पे तो सीजन का फल लगता है ना, साल में एक दफा आम लगता है, जन्नत के दरख्तों पे सदाबहार फल, यहां तो खजा आती है, हमारे दरख्तों के पत्ते झड़ जाते हैं, छाव खत्म हो जाती है, जन्नत के दरख्तों के फल भी सदाबहार हैं, जन्नत के दरख्तों के साए भी सदाबहार हैं। तिलका उक्बल लजीन तकौ, ये किसका ठिकाना है जो इस दुनिया में अल्लाह से डरते रहे, गुनाह हो जाने पर माफी मांगते रहे, शैतान के इस बहाने में ना आए, मेरे तो इतने गुनाह हो गए, अभी माफी मांगी थी फिर हो गया, फिर माफी मांगी फिर हो गया, अरे तुम माफी मांगते रहो सच्चे दिल से, खेल तमाशा ना हो, सच्चे दिल से माफी मांगते रहो, तुम सारी उम्र तुमसे गुनाह होते रहे, तुम सच्चे दिल से माफी मांगते रहो, हर माफी मांगने पर अल्लाह पिछले गुनाह को माफ कर देगा। यह उनका ठिकाना है जो अल्लाह से डर गए, मुकबल काफिरीन नार, और अगर इस दुनिया में अपने अल्लाह से रिश्ते ना जोड़े, ताल्लुक ना जोड़ा, गुनाहों की जिंदगी को आदत बनाई, कुफर की वादी में गिर गए, शिर्क अकबर की वादी में गिर गए, ना तौहीद को समझा, ना मकाम रिसालत को समझा, ना कुरान को पढ़ा, ना हदीसों से रिश्ता जोड़ा, वादी कुफर में जाने के बाद हालात बड़े खराब होंगे, वहां का अज़ाब बड़ा शदीद होगा। आइए उनका अंजाम क्या है कुरान की आयात से सुनते हैं, ला युफत्तरु अन्हुम वहुम फीहि मुबलिसून, ऐसे अज़ाब के अंदर जो इनसे हल्का न किया जाएगा और वो उसमें ना उम्मीद होकर पड़े रहेंगे, इन्नल मुजरिमीना फी ज़लालिन व सुहर, बेशक गुनाहगार लोग गुमराही और दीवानगी में मुब्तला होंगे, यौम युसहबून फिन नारी अला वुजूहिहिम, اللهم لا تجعلنا منهم ولا معهم ولا فيهم, اے اللہ ہمیں ان بدنصیبوں کے اندر شامل نہ فرمانا, ہمیں اپنی رحمت سے اپنے جنت کے
جنت میں داخل ہونے والے اپنے پیاروں میں شامل فرمانا. اس جہنم میں جانے والوں کا منظر یوم یسحبون فی النار علی وجوہہم ذوقوا مس سقر, جس روز منہ کے بل دوزخ میں گھسیٹے جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا اب آپ کا مزہ چکھو. دنیا میں کیا کہا کرتے تھے, اے جہاں میٹھا اگلا جا کے میٹھا, یہ جہاں مزہ کرنے کی زندگی کا, اچھی زندگی گزارنے کا ایک موقع ہے, مزے کر لو, آزاد ہو جاؤ. ایک شخص کے گھر کے اندر شراب و شباب کی محفلیں لگی ہوئی, ایک گزرنے والا اللہ کا ولی پاس سے گزرتا ہے, دروازہ بجاتا ہے, اس کی لونڈی دروازے پہ آتی ہے, وہ اس سے پوچھتا ہے یہ گھر غلام کا ہے یا آزاد کا ہے. لونڈی یہ سمجھی کہ جو معروف غلام اور آزاد ان کے بارے میں سوال تھا, نہیں یہ آزاد کا گھر ہے غلام کا نہیں. کہا میں بھی یہی سمجھا کہ جتنی موسیقی کی آواز گھر میں سے آ رہی لگتا ہے یہ کسی کا غلام نہیں ہے, اور اگر یہ کسی کا غلام ہوتا تو اس کے قانون کے مطابق زندگی گزارتا. یہ کہہ کر واپس گئی, گھر والے نے پوچھا, یہ چلا گیا, گھر والے نے پوچھا کون تھا, کہا پتہ نہیں ایک مولوی صاحب آئے تھے. کہا کیا کہا تھا, کہا تھا کہ یہ گھر آزاد کا ہے یا غلام کا. کہا پھر تو نے کیا کہا, کہا میں نے کہا کہ یہ گھر آزاد کا ہے. کہا اس نے جواب میں کچھ کہا, کہا ہاں وہ ایک جملہ کہہ کر گئے تھے, اگر یہ غلام کا گھر ہوتا تو اس کو اپنے آقا کی بات ماننی پڑتی, واقعی یہ آزاد کا گھر ہے جس کا کوئی آقا نہیں ہے. یہ جملے اس کے دل پہ تیر کی طرح برسے کہ میں تو اپنے اللہ کا غلام تھا, میں کہاں سے آزاد ہو گیا, یہ شیطان کے چکر میں آیا, اسی وقت لونڈیوں کو آزاد کر دیا, غلاموں کو آزاد کر دیا, شراب کے مٹکوں کو توڑ دیا, محفل کو برخاست کر دیا, اور روتے رہے اس کی تلاش میں نکلے اور اللہ سے سچی توبہ کر کے اللہ کے پیاروں میں شامل ہو گئے. اگر زندگی ایسے گزری پھر تو مبارک ہو, اور اگر زندگی جانوروں کی طرح گزری, کھانا پینا, بچے پیدا کرنا, سو جانا, سامان اٹھا کے گھر میں لے آنا اور سمجھنا یہی زندگی ہے, تو پھر کہا جائے گا چکھو ذوقوا مس سقر, چکھو آپ کے عذاب کو. ایک گناہگار شخص ابراہیم بن ادہم کے پاس آتا ہے اور آ کر کہتا ہے مجھے کچھ نصیحت کیجئے, میری زندگی گناہوں میں ڈوبی ہوئی. اس واقعے پر اللہ سے دعا ہے اللہ سب سے پہلے کہنے والے کو فکر اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, پھر ہر سننے والے کو یہ واقعہ, یہ باتیں اپنے سامنے رکھ کر اپنی زندگی کے 24 گھنٹوں کا امتحان لینے کی توفیق عطا فرمائے. کہا میری زندگی گناہوں میں ڈوبی ہوئی, مجھے نصیحت کیجئے, مجھے کچھ سمجھائیے. تو کہنے لگے میں تجھے 5 باتوں کی نصیحت کرتا ہوں, اور پہلی بات یہ ہے کہ اگر تو اللہ کی نافرمانی کرنا چاہے, اگر تیرا دل تجھے گناہ کی طرف لے کر آئے, اللہ کی بغاوت کی طرف لے کر آئے, تو کر ایک شرط پر, جس اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے اس اللہ کا دیا ہوا رزق کھانا چھوڑ دے. اس نے کہا یہ کیسے ممکن ہے, یہ کیسے ممکن ہے, ہر چیز تو اللہ کی دیوی ہے, گندم اللہ اگاتا ہے, ہم تو زمین کے اندر دانے ڈال کے مٹی ڈال کے دفن کر کے آ جاتے ہیں, ان انگوریوں کو اگانے والا تو اللہ ہے, بارش برسانے والا تو اللہ ہے, پھل پیدا کرنے والا تو اللہ ہے, ہوا اللہ نے بنائی ہے, سورج اللہ نے پیدا کیا ہے. جن بد نصیبوں کو صرف جمعے کی نماز نصیب ہوتی ہے وہ سوچے اللہ کے لیے, کیا ہماری یہ آنکھیں صرف جمعے والے دن کام کرتی ہیں کہ ہم جمعہ پڑھ کے اس کا حق ادا کرتے ہیں, کیا روٹی ہم صرف جمعے والے دن کھاتے ہیں, باقی پورا ہفتہ کھانا نہیں کھاتے, باقی پورا ہفتہ ہم پانی نہیں پیتے, باقی پورا ہفتہ ہم سانس نہیں لیتے, باقی پورا ہفتہ ہمارے ہاتھ, ہماری زبان, ہمارا کان, ہمارا ناک, ہمارا دل, ہمارے گردے پھیپھڑے, ہمارا جسم وہ حرکت میں نہیں رہتا؟ کیا یہ صرف ایک دن کام کرتا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں بس جمعے کی نماز پڑھ لی اللہ اللہ خیر صلاح, اتنے زیادہ حاجی لکھ لکھ بننے کی لوڑ کوئی نہیں. بوڑھے میں جب بڑھاپے میں جائیں گے, بوڑھے ہو جائیں گے, اب پھر مسجد ہوگی, گھر ہوگا, مصلح ہوگا, کچھ اور کرنے کے قابل تو رہیں گے نہیں, اس وقت اللہ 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 کر لیں گے, ابھی تو جوان ہوں اور بہت کچھ کرنے کا ٹائم باقی. انا للہ و انا الیہ راجعون.
कहा अगर गुनाह करने का दिल चाहे उस अल्लाह की नाफरमानी करने का, उसका दिया व रिजक खाना छोड़ दे। कहा फिर क्या खाऊंगा, अगर उसका रिजक छोड़ दिया क्या खाऊंगा, हवा उसकी है, पानी उसका है, रिजक उसका है, फल उसके हैं, मेवे उसके हैं, हर चीज तो उसने पैदा की। कहा उसका खाता है, उसका खाता है और फिर उसको नाराज करता है अपने दरवाजों पर, जिनके लिए अल्लाह ने जिस जिस मौके पर इजाजत दी है, जानवरों की रखवाली के लिए, सिक्योरिटी के लिए, लोगों ने कुत्ते पाले हुए होते हैं ना, दो टाइम की रोटी डालते हैं, हड्डियां डालते हैं उसको, बच्चा वहां खाना फेंकते हैं, कभी वो खाना खाकर बेवफाई भी करता है, दुश्मन के सामने कैसा पड़ता है, कैसे हिफाजत करता है, आपके कदमों में कैसे अपने मुंह को जमीन पर लगाता है, दुम को हिलाता है। एक टाइम रोटी आप ना दो वो भूखा बैठा रहेगा, लेकिन आपका दरवाजा नहीं छोड़ेगा। क्या इस जानवर से भी हमें कोई नसीहत नहीं मिलती? अल्लाह ने हमें पैदा किया है, इज्जत दी है, रिजक दिया है, जवानी दी है, सेहत दी है, नेमतें दी है, रिजक दिया है, एक एक चीज अल्लाह की अता करता है, लेकिन ये माथा उस अल्लाह के लिए जमीन पे रखते हुए हमें तकलीफ होती है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कहा उसका खाकर फिर उसकी नाफरमानी करता है। कहा दूसरी बात सुनाइए, कहा अगर नाफरमानी करने का जी चाहे तो अल्लाह के मुल्क से, अल्लाह के इलाके से, आसमान के नीचे और जमीन के ऊपर से कहीं और चला जा, कहीं और जाकर नाफरमानी कर, अल्लाह की दी हुई छत इस्तेमाल ना कर, अल्लाह का दिया हुआ फर्श इस्तेमाल ना कर। कहा सुभान अल्लाह, और कहां जाऊं, मैं तो कहीं जा ही नहीं सकता। कहा उसके घर में रहता है, ये घर हमें किसने दिया है, अल्लाह ने, उसके घर में रहता है, उसके दस्तरखान से खाना खाता है, फिर उसको नाराज करता है। कहा तीसरी बात बताओ, कहा जब गुनाह करने का जी चाहे वहां जाकर गुनाह कर, जहां तुझे अल्लाह ना देख सके, वहां जाकर गुनाह कर जहां तुझे अल्लाह ना देख सके। वो कहने लगा सुभान अल्लाह, ऐसी कौन सी जगह है जहां अल्लाह ना देख सके, काली चींटी काली रात काले पहाड़ की जड़ में चलती है, अल्लाह अपने आरश पे होते हुए उसको वहां पर देख रहा है, उसका रिजक दे रहा है, उसके पांव की धमक अपने आरश पे सुन रहा है, ऐसी तो कोई जगह नहीं जहां मैं अल्लाह से छुप जाऊं। एक उस्ताद ने अपने शागिर्दों का इम्तिहान लेते हुए हर किसी को एक एक मुर्गी या कबूतर पकड़ाया, जाओ इसको जिबा करो, लेकिन शर्त लगाई कि वहां जिबा करना जहां कोई ना देख रहा हो। हर शागिर छुप छुप के कोनों खुदरों में बैठ के जिबा करके ले आया, एक जिंदा सलामती ले आया। जगह तू ये कहा था वहां जिबा करना जहां कोई ना देख रहा हो, तू जिंदा क्यों ले आया? कहा आपने शर्त ही ऐसी लगाई, मैं जहां बैठकर छुरी चलाने के लिए अभी हाथ उठाता, मेरा दिल फौरन कहता कि अल्लाह तुझे देख रहा है। उस्ताद की शर्ती वहां करना जहां कोई ना देखे, कोई ऐसी जगह है ही नहीं। कहा जब तू मानता है अल्लाह तुझे हर हाल में देख रहा है, मेरे नबी की सुन्नत को शेव करने वालों, जब तुम्हारा ये हाथ रसूल की सुन्नत के कत्ल के लिए बुलंद होता है, क्या तुम्हें अल्लाह नहीं देखता? अल्लाह के लिए सोचना, बिस्तर पे लेटते हुए सोचना, आज तो बीवी की रजामंदी के लिए ये जुर्म कर रहे हो, कौम कबीले की रजामंदी के लिए ये जुर्म कर रहे हो, कल रब के दरबार में किस मुंह से खड़े होगे? कहा हर जगह वो मुझे देख रहा है, कहा उसके घर में रहता है, उसका दिया हुआ खाता है और वो तुझे देख भी रहा है, ये तीनों बातों पर यकीन है, फिर भी उसको नाराज करता है। इंसान किसी के घर में मेहमान जाए, अल्लाह के लिए आला मिसाल समझाने के लिए अर्ज करता हूं, इंसान किसी के घर में मेहमान जाए और उस की बैठक में बैठकर, मजलिस में बैठकर दस्तरखान लग जाए, खाना भी आ जाए, उन्हीं के घर में खाना खा के रात को सो भी जाए, और उसे पता है कि उसने ऐसे कैमरे फिट किए हुए हैं, वो अंदर बैठ के मुझे देख रहा है, चोरी करने की कोशिश करेगा? ओरिजिनल किस्म का डाकू भी होगा तो, लेकिन चोरी की कोशिश फिर भी नहीं करेगा, पता है वो देख रहा, उसके सामने बड़ा शरीफ बन के खड़ा होगा, और जब पता लगे कोई नहीं देख रहा बंदा, तभी डंडी मारता। अल्लाह ये यकीन हमें अता फरमा दे कि हमारा रब हमें हर हाल में देख रहा। कहा जब मानता है कि वो तुझे देख रहा है, खा भी उसका रहा है,
छत और फर्श भी उसका दिया हुआ इस्तेमाल कर रहा है और वो तुझे देख भी रहा है फिर भी नाफरमानी करता है। क्या चौथी बात बताइए, क्या जब मौत का फरिश्ता आए, अभी तो तेरी जिंदगी गुनाहों में गुजर रही है, ना नमाज का पता है, ना कुरान की तलावत का पता है, ना अल्लाह की मोहब्बत का इलम है, ना रसूलुल्लाह की मोहब्बत का इलम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब तो अपनी मर्जी की जानवरों वाली जिंदगी गुजार रहा है, लेकिन जब मौत का फरिश्ता आए ना और तुझे के चल तैयारी कर रूह को बाहर निकाल, तो उसे कहना चाटखल हो जा, थोड़ी देर के बाद आना, मैंने अपनी सारी जिंदगी जो गुनाहों वाली गुजारी है उससे माफी नहीं मांगी, मुझे माफी मांगने दे। मौत के फरिश्ते को रोक देना, माफी मांग लेना, सच्चे दिल से तौबा कर लेना, कुछ नेक आमाल कर लेना और उसे हफ्ते दो हफ्ते का टाइम दे देना, ये हफ्ता दो हफ्ता खूब नेकिए करके गुजारना, माफिए मांग कर गुजारना, ताकि तू पाक साफ हो जाए और फरिश्ता तुझे जब लेकर जाए सीधा जन्नत में चले जाएंगे। उसने कहा सुभान अल्लाह, ये इख्तियार किसको है कि मौत का फरिश्ता आए और वो कहे मेरा आज जाने का प्रोग्राम नहीं है। मौत का इख्तियार तो किसी के हाथ में नहीं है, वो तो अल्लाह के हाथ में, अल्लाह की तरफ से जब मौत का वादा पड़ेगा, वलन युअख्खिर अल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, एक लम्हे की ना तकदीम होगी ना ताखीर होगी। का सुभान अल्लाह, उसके घर में रह रहा है, उसका दिया हुआ खा रहा है, वो तुझे देख भी रहा है, और जब वो तुझे गिरफ्तार करना चाहे, पकड़ना चाहे, तू उससे भाग भी नहीं सकता, फिर भी गुनाह करता है। का चौथी और आखिरी, पांचवी और आखिरी बात बताओ, कहा जब कयामत के दिन अल्लाह तेरे लिए जहन्नम का फैसला कर दे और फरिश्ते जहन्नम के तेरी बाजू पकड़ के तुझे खींच के जहन्नम की तरफ घसीट के ले जा रहे हो, خُذُوهُ فَغُلُّوا ثُمَّ الْجَحِيمَ صَلُّوا ثُمَّ فِي سِلْسِلَةٍ ذَرْعُهَا 70 ذِرَاعًا فَاسْلُكُوا, इसको पकड़ लो, इसको जकड़ लो 70 गज लंबी जंजीरों में जकड़ के इसे जहन्नम के गड्ढों में फेंक दो। जब फरिश्ते तुझे जहन्नम में ले जा रहे हो तू कहना मेरा कोई प्रोग्राम नहीं है जहन्नम में जाने का, मुझे छोड़ दो, मैं तो जन्नत में जाना चाहता हूं, फरिश्तों से हाथ छुड़वाकर भागकर जन्नत में चले जाना। उसने कहा सुभान अल्लाह, ये किसका इख्तियार है कि फरिश्ते उसको जहन्नम में ले जाएं, अल्लाह जहन्नम में जाने के उसके लिए आर्डर जारी कर दे और वो हाथ छुड़ाकर भागकर जन्नत में जाए। कहा सुभान अल्लाह, मानता है कि तू अल्लाह के दिए हुए घर में रह रहा है, अल्लाह का दिया हुआ रिज़्क खा रहा है, अल्लाह तुझे हर हाल में देख रहा है, जब तुझे गिरफ्तार करना चाहे, उठाना चाहे, पकड़ना चाहे, मौत देना चाहे, तू भाग भी नहीं सकता, बच भी नहीं सकता, और जब वो तेरे लिए जहन्नम के फैसले करे तू फरिश्तों से बचकर जन्नत में घुस भी नहीं सकता, ये सारी बातें तू मानता है फिर भी गुनाह करता है। उसने कहा मेरे लिए इतनी ही नसीहत काफी है, ऐ इब्राहिम बिन अधम, मैं आपके हाथ पर अपनी तौबा का ऐलान करता हूँ, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगता हूँ, आज के बाद मैं हर वो काम करूंगा जिससे अल्लाह राजी होगा और हर उस काम से बचने की कोशिश करूंगा जिससे अल्लाह नाराज होगा। तो लोगों, अल्लाह के लिए अपनी जिंदगी को देखो, अपने दिन के 24 घंटों को देखो, आज का दिन बिस्तर पे सोते हुए हिसाबो किताब लगाओ। कई लोग नए नए आते हैं ना इंडिया पाकिस्तान से, तो सोते हुए हिसाब लगाते हैं आज कितने रियाल खर्च हुए, मिसाल के तौर पे अगर 20 रियाल खर्च हो जाएं तो उसको 20 नहीं काउंट करते, 20 पाकिस्तानी होगा तो 20 से ज़रब देगा, अच्छा आज तो 400 रुपया लग गया, ये हिसाब लगता है। ये हिसाब भी लगाओ 24 घंटों में कितने घंटे अल्लाह को राजी किया है, कितने घंटे शैतान को राजी किए हैं, कितने सांस मुझे जहन्नम की तरफ करीब कर रहे हैं, कितने सांस मुझे जन्नत के करीब कर रहे हैं। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे, अल्लाह हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा दे, अल्लाह हमारी सियाहकारियों को माफ़ फरमा दे, अल्लाह हमें ज़िंदा रखे, इस्लाम पे रखे, मौत दे तो इस हाल पे दे, अल्लाह हमसे राज़ी हो और हम अपने अल्लाह से राज़ी हों। ये एक भाई ने दुआओं की दरख्वास्त की है, किसी परेशानी में है, अल्लाह से दुआ है अल्लाह इसकी परेशानियों को दूर फरमाए, अल्लाह हमें जिंदा रखे, ईमान पर रखे, मौत दे तो इस हाल में दे, अल्लाह हमसे राजी हो, हम अपने अल्लाह से राजी हों। अकूलु कौली हाजा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरूहू इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम।